अपन वीडियो खोलूंगा तो अपन Good morning, ma'am. One problem which I am facing in your class. Many of the children not video. I discussed the matter with the principal ma'am and others. So what is happening? The class is not very interactive. Later, though I am putting on my best effort to make to understand the thing the way I used to did. But one problem which is very common. Any of you are not ready to switch on the video. Shubh Narang, connect. Otherwise, you'll be out. I want to start class and the class. Shubh Narang, Arnav Rawat, you are not allowed in the class. I'm looking at you. Shubh Narang, either you switch on the video, otherwise leave the class. Shubh Narang, everyone. Class would be started only when all videos are on. Yes, I can see your face. I'm waiting. I want to start. I've been asked not to start the class until and unless your videos are on. It is compulsory. The way teacher is the observer in the class. How come I know you are sitting there? You are. Good morning. Good morning, ma'am. Narang, show me your face. Shubh Narang, I want to see your face. Ashpreet Kaur, I would like to see your face. Yes, that's better. Nandini, no, won't be allowed an entry. I lock you. I send you out of the class. I will. Everyone, do it. I'm waiting. Class won't start today. I'll call ma'am. So ma'am will enter in the class. Shubh Narang, keep on showing your faces. I'm waiting. If the class delayed, we don't mind. This problem I'm facing, you are not ready. I think what you are supposed to do. Today, we are going to revise beta. I want to start with the history. Rather, today is my session and vision. Everyone, yes, I am waiting. And if you are not having a notebook, please this quick recall left. Small step. Get ready with a notebook and a pen. Everyone, show me the notebook and pen. Everyone, who as I say, Harshpreet, pen, Sudhang, pen, Dikshan, pen, pen and pen, pen and a notebook. Ansh Rathore, pen and pen. Harbun, show me your pen and a notebook. I'll be giving you a test. Everyone, Shubh Narang, show me your notebook and pen. Otherwise, everyone show. I can see you. Show me, Harbun, yes. Ansh Rathore, I would love to see your notebook and pen. Dikhao mujhe. Test is compulsory. Sudhang, and a notebook. A notebook. Arnav Rawat, go get a notebook and a pen. Everyone. Anam. Arman, show me your face. Switch on. Arman. Switch on the video. You are not allowed to. Arman. Show me your face. Arman, I would love to see your face. Jaldi karo, Arya. Arman. I leave the class. Show me your notebook and a pen, everyone. Nandini, show me your pen and notebook. So what happened, beta? Arman, I am waiting. Everyone. Today, what will happen? Since this is a repetitive session, I am not trying to explain you something new. So beta, everyone, what Arman, I would love to see your face. Avika Bhushan, yes. Arman, I am not able to see your face. Show me the face. Otherwise, I'll complain. Arman Madan, I'll talk to you later. Yes, that's better. Children. Turn on the video, it is compulsory. Otherwise, you'll be marked. Go get a notebook, beta. Babya Varma, go get a notebook and a pen. After revising, yes, that's good. Everyone show.
after revising level 1 of geography quickly point wise beta, I will give you a small test. I'll show you the question written on the whiteboard. Few question you'll copy down, and I'll be giving you fixed time. You'll write it and show me here only. Fine. So here I begin. The open first page, we are doing the test. Ansh Rathore, do it. Rathore, on the very first page, right? Ansh Rathore, your class. Arre yaar, chal nahi pen. Don't look at my face. Other right. Adya Srivastava, class, write the class beta. 8 Adya Srivastava, revision test, lesson 1 geography, write the date. Write the name as big as possible along with the class. Dikshant, start doing. Nandini, start doing. Don't look at my face. Shubh Narang, write the name beta. Shubh Narang, your class. Yes, geography lesson 1. Arman Madan, I am not able to see your face yet beta. Ah, yes, better. Bhavya Sharma, you are supposed to leave my class. I can't see your face. I've been ordered. Bhavya Sharma, either show the face, otherwise leave. Show me. Switch on the video. Bhavya Sharma, relax. It's Prince of Man's order. Show me your face. Switch on the video. Bhavya Sharma. Bhavya Sharma. Don't mute on yourself. Bhavya Sharma, show me the face. Bhavya Sharma, I'll come play. Okay, Bhavya. Yes, that's better. Bhavya, get a notebook, beta. Get ready for a test. First thing is, we will revise the chapter, beta. Then after that, just wait. So let us start the revision of the chapter before I give you a test. Fine. I have written few. I have tried to simplify this. You can just have a look, beta. Try to revise with me. You can read it, beta. Utility means usefulness of any resource. Here I go. After that, after revising, so beta, what is a natural resource? Natural resources are the resources. It's written there. That are the resources which are taken, which are obtained from the nature. They are called what, beta? Natural resource. Look at the board. Look at the board. Revise with me. Then beta, actual resource. Actual resource is an resource which is used currently and whose quantity is known. I have already taught. Prakshi, look at the board and try to revise or review our screen. Actual resource is a resource whose quantity is known. For example, dark soils of Deccan Plateau. I have just given an example. Then potential resources. What are the potential? Let us revise. After that, you need to take a potential resource, beta, is the resource whose entire quantity may not be known. We are not knowing the quantity, and these are not being used at present, but they may be useful in the future. Potential means future. Fine. The quantity. So the example is, beta, uranium found in Ladakh. Potential resource quantity we are not knowing, but we may use in future. Maybe they are useful in future. Example I have written, uranium found in Ladakh. Then beta, two important resources, abiotic and biotic. So abiotic, there are resources, are the resources which are non-living. Are there abiotic resources? What are those? Abiotic resources are resources which, can for example, soil, rock. That's good. Very good. Now Harbun, what are biotic resources, Harbun? Ma'am, biotic resources are the sources which are living. For example, can you give two plants, examples? Plants, animals, human beings. Very good. Now, Prakshi Rathi. Prakshi, let us revise, beta. Prakshi, what are renewable resources? Prakshi, renewable resources? Will tell me renewable resources, Prakshi? Try to answer, beta. Ma'am, renewable resources are those which get renewable mane fir se naya ho jana. Those resources fir se renew mane naye ho jate hain. For example, solar and wind energy, hai na, they are all available. They can be renewed. They are called, Prakshi, they are called renewable. So fir se renew, to make them renew again.
to renew again. Okay? So the resources which can be renewed quickly, they are called renewable resources. Example, Prachi. Two examples, solar and now solar and non-renewable resources. Non-renewable resources, beta. Non mane not. N-O-N, non ka matlab not hota hai. So non-renewable, the resources cannot be renewed. Batna, can you tell me, beta, what are non-renewable resources? Batna? Non-renewable. Which are? Which have a limited stock. Once the stocks are exhausted, your resource, four resources, जो एक बार exhaust माने खत्म हो जाते हैं, it may take thousand and thousand of years to renew. For example, coal. Coal है ना बेटा? वो non-renewable resources है. आप पूछोगे क्यों? क्योंकि once जब वो खत्म हो जाता है ना उसका stock, so the it takes thousand and thousand years to renew it. Coal हजारों सालों के बाद है ना? That's why it is called what बेटा? Non-renewable resource. Right? Now ubiquitous. For example, air is found everywhere. और last बेटा मैंने लिखा है localized. A localized resource बेटा क्या होता है? It is a resource which is found in certain particular part of the world. For example, copper and iron. Localized resource मैंने local areas में पाया जाता है. ठीक है? It's not found everywhere, all around the world, but it is confined to some particular region. Are you getting? Yes, ma'am. Localized resource data is found in particular. So these were the points. मैंने बहुत सारा नहीं लिखा, so that to be easy you to learn. I hope you are ready. अभी एक बार मैं oral पूछ लेती हूँ, उसके बाद you are all ready for the test. बोलो. Yes, ma'am. Everyone, if you are ready, yes, ma'am. If you are ready, raise up the hand. हाथ उठाओ. एक बार और revise कर लेते हैं जल्दी से, ठीक है? एक बार और करें बेटे revise. Are there? Shall we revise? Okay, चलो let us revise. उसके बाद a small test, ठीक है? So utility का मतलब होता है बेटा the thing which have got usefulness. जो चीज हमारे लिए useful है वो क्या है? Utility है उसकी. Fine? Utility माने usefulness. Now natural resource, very simple thing to learn बेटा. Natural resources are resources which are found in the nature, which are obtained from nature. Fine? Actual resource क्या होता है बेटा? Actual resource का मतलब actual माने the quantity is known. The resource whose quantity is known, it is known as what beta? Actual resource. For example, I have given you one example. Soils of the Deccan Plateau in Maharashtra, dark soil. Potential माने क्या था? Potential का हिंदी में मतलब होता है बेटा संभावना होना. I am trying to explain. Potential माने संभावना होना का क्या मतलब हुआ बेटा? That the potential resource is the one whose quantity may not be known. उसकी क्वांटिटी बेटा अभी नहीं पता, लेकिन पोटेंशियल है, ये संभावना है कि इट कैन बी यूटिलाइज बाय द ह्यूमन बीइंग इन द फ्यूचर. अदर क्लियर हो गया बेटा? पोटेंशियल माने संभावना होना, पॉसिबिलिटी होना. क्या पॉसिबिलिटी? कि वी जस्ट नाउ वी आर नॉट नोइंग द क्वांटिटी ऑफ द रिसोर्स, बट इट माइट बी यूजफुल फॉर अस इन द फ्यूचर. दैट वे इन अदर लैंग्वेज बेटा वी कैन से दैट दैट थिंग हैज गॉट द पोटेंशियल पॉसिबिलिटी. इज इट ओके? समझ में आ गया? Yes, ma'am. Is it okay, beta? Potential for example, uranium जो लद्दाख में है ना, वो अभी unearth नहीं करा गया है, but it might happen that it may be unearthed in the future. Fine. Now, beta, abiotic and biotic are rather easy. ये तो आप union classes में पढ़ा था ना, abiotic resources are the resources which are non-living, है ना? ये तो आपने पहले भी पढ़ा था 6th-7th में. They are soil and rocks and minerals are the example. And beta, biotic क्या होता है? Repeat करो. Argon, what is biotic? Argon, biotic resource is a resource. Ma'am, a biotic resource is a living resource. For example, plants, animals, and human beings. That's very good. Or, ab reh gaya abiotic. Abiotic, who will explain? Abiotic resource kya hota hai beta? Abiotic resource is a non-living thing. Resource. Yeah.
abiotic resource is a non living resource. अभी भावे शर्मा बताएगा. भावे भावे what is the natural resource? भावे शर्मा answer बेटा. अभी test होगा. what is the natural resource? निकलते ही नहीं है. Sudan, what is the natural resource? Sudan, can you hear me? Sudan, बोलो. Yes, ma'am. Natural resources are the resources which we get naturally or made by nature. Arman, what is a potential resource, beta? Ma'am, potential resources are the resources which are not used currently. Yes. And whose quantity is not known. Example, yes. Uranium in Ladakh. Ayushan, you are not allowed to sit in the test or appear in the test because you are, please switch on the video. It is principal ma'am's strict order that send the children out if their videos are. Ayushan, you are not supposed. I can't see your face. Pavni, I'm in the children. Pavni, Pavni, Chotavi, Gurubani, and the. Sit along with the notebook. We are starting. And I'll report to principal ma'am. Gurvansh, switch on the video. Video on. I would like to see. Rakshi, what do you want to ask, beta? Rakshi? Some potential resources. Potential resources. Abhi bataya na, Arman. Arman, can you repeat, beta? Arman, what are potential resources? Rakshi, tum sunogi. Arman, bolo, what are potential resources? Ma'am, potential resources are the resources whose quantity is not known. Yes. And are not being used in present. Yes. Example, yes. Uranium in Ladakh. Ah, that's good. Nandini? Yes, ma'am. Nandini, what do you mean by natural resource, beta? Ma'am, natural resources are the resources which are obtained by nature. Adya, you are willing to ask something, beta? Adya, no, you can ma'am. Ask. No, ma'am, I don't want to ask. Adya? Yes, ma'am. But how? You are willing to say something, beta? No, ma'am. Adya, you are willing to say something? No, ma'am. Bolo. Adya, bolo. Ma'am, I don't want to say something. Okay. I hope everyone video. I'm waiting. Switch on the video if you want to appear in the test. Now, since we have so get ready, you will be seeing a few questions being written on the board. You need to copy down the question and write the answer and show it to me immediately. Fine? So your time will be starting. I'll show. Just wait. I'll show you. Everyone, switch on the video. I'm waiting. Until and unless everyone's video is on. I'm not going to ask my question. Thank you.
on the screen, children, you can see few questions written, copy down. Time starts now. I'll be giving you 15 minutes. It is 9:30. Ma'am, screen is not visible. Write the first ma'am, question. Ma'am, screen is not visible. Ma'am, the screen is not visible. I don't know why can't you see. I'm writing. Start writing first question, Peter. What are What are phytic resources? Question number one. I'm dictating, right? What are phytic resources? Right? And second question. Number two. Give two examples of phytic resources. I'm sharing the screen, beta. Second, Nico. Third, I've written on the board. Third, beta, what is a natural resource? Anna, likho. What is a natural resource? Rishabh, you are writing. Question number four, likho, beta. Yes, ma'am. Question four, likho. What are abiotic? A-B-I-O-T-I-C. Ishan, can you see the board, beta? Avika? Yes, ma'am. Board se likho. What are abiotic resources? Question number five, likho. Argun, likh rahe ho na? Question five, likho. Give two examples of abiotic resources. Are there? You can see the board, beta? Yes, ma'am. And last question is, what do you mean by renewable resources? What do you mean by renewable resources in good handwriting, in a good English? Write your name clearly, beta. Bada bada naam likho, class, revision test, and start doing. You are given 15 minutes. Your time has started. 9:50 it would be over. Jaldi karo. Iske baad mujhe dikhao. I'll take a screenshot of it and check kar do. Yes, ma'am. Your time starts. In a good handwriting, ऊपर उसको संभाल के रखना, right? Handwriting हो गया बेटा? Don't talk and try to write yourself. 15 minutes time given. Hello. अन्ना जल्दी करो. अपना कॉपी नहीं करना बेटा, ट्राई टू राइट योर सेल्फ. अभी मैंने रिवीजन कराया था, ठीक है? एंड बी ऑनेस्ट. कॉपी करने दो. कॉपी में से नहीं उतारना. अरना कॉपी से उतारना नहीं बेटा. मैम नहीं उतार रहा मैं. अच्छा चल, इना गुड हैंड राइटिंग करना. अरना यू हैव लर्न, याद हो गया बेटा. अरना अरना काम कर रहा हुआ है, लिखो. चलो पहले इजी वाले. Everyone has copied down. Sabka ho gaya. Ma'am, only 6 questions are there. Jaldi se karo, short test hai. Jaldi se karo. 6 questions are there. Jaldi karo. अभी हैंड्स रेज नहीं करो. सिक्स क्वेश्चन है, जल्दी से लिखो बेटा. जल्दी से लिखो. क्या हुआ बेटा? पावनी पावनी सिक्स क्वेश्चन है बेटा. अभी का सिक्स क्वेश्चन आ गए, पहले आंसर लिखो जल्दी. पावनी क्या हुआ? Right, and let me see who is the first person to do and show. Abhi main check kar dunga. Two example hai, wo two marks hai, baki one mark. Ma'am, please show the screen. Hai beta. Ma'am, please show the screen.
Acha. You want some question? Me to repeat, Peter? Adya? Ma'am, I just need to feel sick. Ah, dikha deti hu. Ye dekho. Adya, Hari, do it fast. Ma'am. Abhi 10 minutes hi Hari. Start doing. Ma'am. Go to our. Haan, Peter? You have done, Bhavya? Ma'am, done. Where you have done? How? Show me. How? Take the how to the paper. Screen ke pass lao paper, Bhavya. Those who have done, show me. Main abhi bata dungi. Abhi mark bhi bata dungi. Jaldi karo. Bhavya Parma. Bhavya, dikho. Bhavya, ruko. Wait, wait. Bhavya. अव्या कहाँ है? अव्या वर्मा अव्या उसको थोड़ा और पास लाओ स्क्रीन के अव्या स्क्रीन के पास लाओ अव्या स्क्रीन के पास लाओ बेटा वो लोअर योर हैंड अव्या अच्छा मैम डन डन मैम डन यस मैम मैम डन इट्स ओके ओके डन अनाउंस नहीं करो जिन लोगों ने कर लिया हाँ अभी आप लोग ऐसे करोगे अगर वो हो जाता है ना तो आप लोग शो करो शो करो एवरीवन अभिया मेरे पर्सनल विंडो पर व्हाट्सएप कर देना अपना आप लोगों ने जो टेस्ट किया है उसका पिक्चर लेकर ना बेटा अभिया पिक्चर लेकर मेरे व्हाट्सएप पे अभी मेरे पर्सनल व्हाट्सएप करके बता ठीक है एवरीवन देयर हैव यू अंडरस्टूड शो मी द टेस्ट ऊपर उठा के दिखाओ Please give your number to send. Dishan ka, Dishan pass me lao zara screen. Ma'am done. Abhi tum log aisa karo ki it will take time. Itne sare bachche main ek saath nahi check kar sakti na beta. To aap log mere partner. Please give your number. No to sahi. इसके तो टेस्ट डाल के अभी अभी थोड़ी देर में मेरे को पिक लेकर इसका मेरे पर्सनल विंडो पर मेरे को व्हाट्सएप रिवार्ड बैक ठीक है बेटा शो मी पहले सब लोग उठा के दिखाओ हाशमी शो मी द टेस्ट इफ यू अभी मम्मी का फोन लिया अभी 6 मिनट आर लेफ्ट डू इट बेटा और दिखा दो नंदिनी मैम डन नंदिनी नंदिनी यू हैव डन शो मी बेटा नंदिनी दिखाओ पी वर्ड योर व्हाट्सएप मैम डन Ma'am done. Dishan Peter. Answer देख लिया भव्या है तो. भव्या you have understood what is to be done? अबे सर्ज में क्या? What is to be done सर्ज में आ गया? Done. आप लोग मेरे पर्सनल विंडो पर WhatsApp कर देंगे क्या? अभी आ. जल्दी करो हरिया. Time is gonna be over. 9:50 the time. 6 minutes left. Ma'am give your number. How? Ma'am done. हाँ दिखाओ. आपने नंदिनी करो संस्कार शुक्ला वीडियो ऑन अदरवाइज लीव द क्लास हर्षप्रीत मन्ना सिंधु हर्षप्रीत वीडियो ऑन वीडियो ऑन करो हर्षप्रीत वीडियो ऑन Show me video on. Please video on करो. अच्छी video on करो. Show me the paper. सब लोग दिखाओ. सभी सब लोग इसके एक क्लिक खींच करने बेटा. मेरा मुझे WhatsApp करेंगे. Not on the group, but on my personal. ठीक है? मुझे पिक भेजो. I'll check it. Happy
अरे सुधांग क्या कर पा रहे हैं वॉर मोड है प्रार्थना नंदिनी दीक्षा वीडियो ऑन करो खुशीबेश वीडियो ऑन सुधांग चौधरी वीडियो ऑन मैम माय वीडियो इज ऑन माय वीडियो इज ऑन आस्क टू लीड द क्लास को समझ में आ गया व्हाट इज टू बी डन बेटा आई कांट मैम द टेयर ऑल टुगेदर आप मुझे व्हाट्सएप करोगे मैम आया व्हाट्सएप नहीं मेरी मैम आया व्हाट्सएप सुधांग मेरा पार्टनर वो है उस पे भेज देना व्हाट्सएप पर मैम मैंने कर दिया व्हाट्सएप कर दिया कर दिया मैम मैंने भी कर दिया जैसे करते हो ना हिम्मत ने मुझे भेज दिया था अभी कर दो पर्सनल पे करना मैंने भी कर दिया हम पर्सनल पे ही करें मैंने भी कर दिया मैंने भी कर दिया अरे हट आप लोग अनाउंस नहीं करो आपका 35 शाउटिंग की हमने कर दिया व्हाई आर यू शाउटिंग दिशा यू नीड नॉट टेल बेटा आई विल गेट इट झूठ बोलेगा संस्कार शुक्ला आपको यू आर एडवाइस टू स्विच ऑन द वीडियो पूरे टाइम संस्कार शुक्ला बंद करके क्यों बैठे हो वीडियो संस्कार सिंह वीडियो नहीं बंद करना है मैम का ऑर्डर है सुधांग चौधरी शुभ नारंग वीडियो ऑन करो अर्षप्रीत अर्ष वीडियो ऑन करो आप लोग को वीडियो ऑफ नहीं करना टेस्ट हो गया दिखाओ मुझे अर्ष सिंह टेस्ट का है आपका अर्ष सिंह शो मी योर फेस सुधांग चौधरी आफ्टर टू मिनट्स यू नीड नॉट स्विच ऑफ द वीडियो शुभ नारंग पूरे टाइम वीडियो बंद करके बैठता है शुभ नारंग आई विल कंप्लेन जल्दी खोलो शुभ नारंग स्विच ऑन द वीडियो बेटा संस्कार शुक्ला व्हाट इज द प्रॉब्लम संस्कार शुक्ला स्विच ऑन द वीडियो बेटा शुभ नारंग शुभ नारंग व्हाट इज द प्रॉब्लम बेटा यू आर एडवाइज टू बी प्रेजेंट जैसे क्लास में होते हो वीडियो बंद करके किसी को नहीं बैठना है अर्णव रावत वीडियो नहीं बंद करो आई होप यू अंडरस्टूड जितने टेस्ट हैं उसका एक पिक खींच के मुझे भेज दो ठीक है आई चेक एंड रिवर्ट बैक क्योंकि एक साथ आई कैन नॉट टेल अर्श टेस्ट दिया है बेटा अर्श टेस्ट दिया है yes, I'm taking the attendance, so everyone needs to take it. सबको देना है test. Yes, ma'am. सबने दिया है? Okay. ठीक है? So I'll get back. Time is gonna be over. आपका time हो गया है बेटा. तो आप लोग को मैं है time. Okay. आप लोग बैठे रहो. नहीं खत्म हो गया. संस्कार फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड बेटे आप अपना वीडियो बंद नहीं करोगे ठीक है संस्कार वीडियो मत बंद करो यू आर बी चलो नाउ वन बाय वन अदर नाउ लेट अस डू सम ओरल रिवीजन ठीक है अब ओरल करते हैं थोड़ा ओरल रिवीजन करते हैं आप लोगों ने बताओ अच्छा वन लेट मी आस्क यू वन थिंग हाउ मेनी ऑफ यू हैव रेड नंबर वन इफ यू हैव रेजर द हैंड यहीं पर हाथों को उठा के दिखाओ मुझे अगर लेसन वन पढ़ा है ज्योग्राफी का हाथ उठाओ बच्चों ने लेसन वन पढ़ा ज्योग्राफी कौन सा पहाड़ खोदना है मैंने पढ़ा है ए लिसन दुर्वांश है पहाड़ कहाँ से आ गया बीच में स्विच ऑन द वीडियो पावनी स्विच ऑन द वीडियो तूने करा कार्ता स्विच ऑन द वीडियो पहाड़ आ गया है समझा ना ए लिसन स्टॉप I'm asking how Ayushan tomorrow don't attend my
कहाँ कहाँ से आ गया बीच में यार on my video. अच्छा बेटा That's good. Arshpreet, Khushi, Arman, Pavni, Nandini, Dikshan, Sanskar, Sudham, and Arnav are the children who are in touch with the reading part. That is good, beta. Is आपको पता है कि जो history part है ना बेटा, history का book बहुत बड़ा बड़ा है, है ना? Everyone. तो history में क्या होता है कि history में बेटा lecture देना चाहिए. और next time जब history हिस्ट्री लेसन कितने बच्चों ने पढ़ना शुरू करा है रेज अप द हैंड हिस्ट्री लेसन हाउ मेनी ऑफ यू हैव स्टार्टेड रीडिंग द सेम सेम बॉयज एंड गर्ल्स आर शार्दुल अरोरा मन्नत आप लोग कुछ स्टडी बेटा रीड अच्छा चलो इतना मेरे पास अटेंडेंस है सबके टेस्ट पेपर नेम एंड क्लास लिखकर ठीक है तो योर टाइम इज ओवर बाय बाय नेक्स्ट टाइम हिस्ट्री लेसन 3 पढ़कर आना और अपना सारा होमवर्क करके सैटरडे तक है ना सैटरडे आपका सबमिशन डे तो सैटरडे तक सबमिट ओके ओके मैम बेटा यस गुड बाय आई होप एवरीवन डे गुड दीदी अंदर नहीं है कमरे में गुड मॉर्निंग सर गुड मॉर्निंग सर गुड मॉर्निंग बेटा गुड मॉर्निंग Good morning.
Morning to all. Yesterday we had finished our chapter 2 and start some practice questions. सिर्फ क्वेश्चन एक ही क्वेश्चन करा था और थ्री पार्ट्स थे उसमें और आज हम उसी के आगे के क्वेश्चंस करेंगे. आगे क्वेश्चंस करेंगे और प्रैक्टिस क्वेश्चंस करेंगे. ठीक है. अगर किसी को कोई प्रॉब्लम हो, डाउट हो तो पूछ सकता है, क्वेरी हो. और आप सबको पता चल गया होगा, अब आपको होमवर्क जो है ना व्हाट्सएप करना है ना ही मेल करना है, एडुनेक्स पे सेंड करना है आपको अपना होमवर्क. ओके. तो चैप्टर 2 जो है उसकी जो लास्ट एक्सरसाइज है उसको सभी को एडुनेक्स पे सेंड करना है, नॉट ऑन मेल और अदर ऑन व्हाट्सएप. व्हाट्सएप और मेल नहीं करना है आपको. किसी को कोई डाउट, क्वेरी? और कल स्टूडेंट हमारा एक सेशन और है जिसे हमने रेमिडियल नाम दिया हुआ है. इसमें आप सिर्फ और सिर्फ आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे या जो चैप्टर 2 है एक बार उसको दोबारा से रिवाइज करेंगे हम. यस बेटा अविका, अविका आपने पूछा है कि आप कैसे अपना होमवर्क सेंड कर सकते हैं. Where is Avika? Yes, Avika. बेटा आपको कल एक वीडियो भेजी थी, सही है? आपको एक वीडियो भेजी गई है उससे रिलेटेड ग्रुप में, आप उसको चेक करें. उसमें सब कुछ डिटेल में दिया हुआ है, अच्छे से एक्सप्लेन करा हुआ है. आप वीडियो को सही से देखना, वो समझ में आ जाएगा आपको. एनी मोर क्वेरी? यस दीक्षांत अरोरा. यस बेटा सर, आई हैव सेंड चैप्टर नंबर 2 ऑन योर मेल सर. आई हैव टू रीसेंड ऑन एडुनेक्स आल्सो. आज से जो होमवर्क भेजेगा ना मैं उसको एक्सेप्ट नहीं करूंगा. मींस 29 ऑफ डेट की मेल जिसकी आई हुई होगी वो एक्सेप्टेबल होगी. क्लियर सी बात है. ओके यस सर. 30th of April से मेल आएगी वो एक्सेप्ट करूंगा. इट्स क्लियर टू ऑल. ओके. जिसकी 29th of April की मेल आई हुई है इट्स ओके, क्योंकि आपने पहले भेज दी थी. थैंक यू सर. ओके. ओके देयर आर 25 पार्टिसिपेंट्स. शैल वी स्टार्ट?
नाउ हमने कल एक क्वेश्चन डिस्कस करा था जिसमें थ्री पार्ट्स थे, आज हम उसी के आगे का सेकंड क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। पहले क्वेश्चन को प्रॉपरली पढ़ेंगे फिर करना स्टार्ट करेंगे। मैं क्वेश्चन हाईलाइट कर देता हूं। क्वेश्चन इज अबाउट एज, एज का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर टू, क्वेश्चन नंबर वन कल डिस्कस हो चुका था, हमारे तीनों पार्ट कर चुके थे हम। द प्रेजेंट एज ऑफ साहिल मदर्स, साहिल्स मदर इज थ्री टाइम्स द प्रेजेंट एज ऑफ साहिल। ओके, आफ्टर फाइव इयर्स देयर एज विल बी विल एड इट टू 66 इयर्स। फाइंड देयर प्रेजेंट एजेस। द प्रेजेंट एज ऑफ साहिल मदर्स इज थ्री टाइम्स द प्रेजेंट एज ऑफ साहिल। आफ्टर फाइव इयर्स their ages will add to 66 years. Find their present ages. Age related problem hai. Okay. Yes, Adya. ओके, अभी वेट करते हैं बेटा 2 मिनट्स ताकि सबका हो जाए और सब अपना आंसर मैच कर सके और चेक कर सके। शिवान आल्सो रेज हिज हैंड, तन्मय शुक्ला, अर्गुन अरोरा, ओके, जिसका क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन था द प्रेजेंट एज ऑफ साहिल्स मदर इज थ्री टाइम्स द प्रेजेंट एज ऑफ साहिल, आफ्टर फाइव इयर्स देयर एज विल एडिट टू 66 इयर्स, फाइंड देयर प्रेजेंट एजेस। ओके आद्य श्रीवास्तव। यस सर, आई हैव टेकन आउट द आंसर। ओके बेटा, व्हाट्स योर आंसर? सर साहिल्स एज इज 14 and his mother's age is 42. 49 42. Okay, answer is correct. First explain the questions and after that the solution part. Okay, baki bacche idhar dekho, suno dhyan se, listen carefully. Sir, isme ye bola gaya hai ki ek bachcha hai jiski age hai kuch hai kuch koi bhi age hai uski hame pata nahi hai aur uski mama mother ki age hai उसकी प्रेजेंट एज की 3 टाइम्स है, मतलब हम लोग साहिल की एज को एक्स मान लेते हैं और मदर की एज को एक्स का 3 टाइम्स मतलब 3x मान लेते हैं। उसके बाद 5 साल बाद क्वेश्चन में लिखा गया है कि साहिल की मदर की एज और साहिल की एज जब ऐड हो जाएंगी 5 साल बाद की एजेस तो वो 66 सम करेंगी, तो 5 साल बाद की एज साहिल की लिख सकते हैं हम लोग x प्लस 5, क्योंकि साहिल 5 साल बड़ा हो जाएगा जब 5 साल बाद हम उसकी एज कैलकुलेट करेंगे, और मदर विल बी 3x प्लस 5 क्योंकि उनकी भी एज बढ़ेगी। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग में वो बोल रहा है कि x प्लस 5 मतलब साहिल की 5 साल बाद वाली एज और उसकी मदर की भी 5 साल बाद वाली एज जब हम लोग एड करेंगे तो 66 उसका सम आएगा, मतलब दोनों की 5 साल बाद वाली एज का सम 66 आएगा। तो हम लोग ऐसी इक्वेशन बनाएंगे कि x plus 5 plus 3x plus 5 is 66 is equals to 66. तो जब हम लोग सिंपलीफाई करेंगे तो x plus 3x plus 5 plus 5 आएगा is equals to 66.
तो होगा x प्लस 5 प्लस 3x प्लस 5 इज इक्वल टू 66. फिर हमने इसको और सिंपलीफाई किया तो आया x प्लस 3x 4x होता है और 5 प्लस 5 10 होता है. तो 4x प्लस 10 इज इक्वल टू 66. और फिर हम लोग और सिंपलीफाई करेंगे तो 4x को एक ही जगह पे रहने देंगे और 66 और 10 को 66 वाली साइड ले जाएंगे तो हो जाएगा और उनका साइन चेंज हो जाएगा, 10 का साइन चेंज होगा. तो 4x इज इक्वल टू 66 माइनस 10, जो प्लस 10 था वो उस साइड पे जाके माइनस 10 हो जाएगा. तो 4x इज इक्वल टू 56 आएगा. और फिर जब हम लोग x को लेफ्ट हैंड साइड पे अकेला छोड़ेंगे और 56 के नीचे 56 में डिवाइड करके 4 ले जाएंगे तो x इज इक्वल टू 56 अपॉन 4 आएगा. और जब हम इसको सिंपलीफाई करेंगे तो 14 आंसर आएगा. तो ऐसे ही निकल आएगी साहिल की एज मतलब 14 इयर्स और मदर की एज 3 × 14 इज इक्वल टू 42 इयर्स. ओके वेरी नाइस एक्सप्लेनेशन बाय आद्य श्रीवास्तव. ओके योर आंसर इज करेक्ट एंड वेरी नाइस एक्सप्लेन बेटा. ओके एक बार मैं भी एक्सप्लेन कर देता हूँ जिन्होंने क्वेश्चन नहीं देखा है या जो लेट आए प्लीज पहले क्वेश्चन देख लीजिए. क्वेश्चन है सिंपल सा क्वेश्चन है द प्रेजेंट एज ऑफ साहिल्स मदर इज 3 times द प्रेजेंट एज ऑफ साहिल. ओके आफ्टर 5 years देयर एज विल एड टू 66 years फाइंड देयर प्रेजेंट एजेस. सिंपल सा क्वेश्चन में कहा गया है कि जो साहिल्स की मदर की एज है वो साहिल की एज के 3 times है. 3 times मीन्स मल्टीप्लाई. ओके अगर साहिल की एज अगर अभी x है तो मदर की एज कितनी हो जाएगी 3x. आफ्टर 5 years 5 years बाद जो उनकी एज है उनका सम कर दिया जाए एड कर दिया जाए तो वो कितना आएगा 66. ओके तो लेट द प्रेजेंट एज ऑफ साहिल बी x. साहिल की प्रेजेंट एज कितनी मान लेंगे x. मैंने पहले भी रिपीट कर पहले भी बोला हुआ था कि हम हमेशा किसकी एज को x मानते हैं यंगर वन की. ओके तो लेट द प्रेजेंट एज ऑफ साहिल बी x इयर्स एंड द प्रेजेंट एज ऑफ मदर इज 3x. अगर साहिल की एज x है तो मदर की एज कितनी हो जाएगी 3x. बट अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्वेश्चन में 5 साल बाद की बात करी है तो अगर अभी साहिल की एज x है तो 5 साल बाद कितनी होगी x प्लस 5 ऑब्वियस सी बात है. ओके और उसकी मदर की एज अभी 3x है तो 5 साल बाद कितनी होगी 3x प्लस 5. बट अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कहा गया है कि अगर जो 5 साल बाद वाली एज है दोनों की उनको एड कर दिया जाए तो कितना आएगा 66 मींस x प्लस 5 एज ऑफ साहिल आफ्टर 5 years प्लस एज ऑफ मदर आफ्टर 5 years मींस 3x प्लस 5 इज इक्वल टू 66. वेरिएबल पार्ट एक साइड एक साथ ले लेंगे और न्यूमेरिकल पोर्शन एक साथ मींस x प्लस 3x प्लस 5 प्लस 5 इज इक्वल टू 66. ओके x प्लस 3x कितना होगा 4x प्लस 5 प्लस 5 10 इज इक्वल टू 66. 4x remain same और 66 माइनस कितना हो जाएगा 10. ओके 4x इज इक्वल टू कितना हो जाएगा 56 और 56 को किससे डिवाइड करेंगे 4 से और 56 को 4 से डिवाइड करते हैं तो कितना था 14. ये किसकी वैल्यू आई है दिस इज द वैल्यू ऑफ x. दिस इज द वैल्यू ऑफ x और x की वैल्यू x किसकी वैल्यू है द एज ऑफ साहिल means the age of the present age of Sahil is 14. मदर की एज कितनी हो जाएगी उसके 3 times means 14 × 3. Okay means 42. This is the final answer. किसी को doubt इस questions में तो पूछ सकते हैं. By just raise your hand. जिसको problem है raise अपना hand raise करें. और जिनको कोई प्रॉब्लम नहीं है प्लीज पुट योर हैंड्स डाउन. जिन्होंने क्वेश्चन के लिए हैंड रेज करा था वो अपना हैंड डाउन करें. के बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन ठीक है. नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा अभी देखते हैं.
ओके मूविंग ऑन नेक्स्ट प्रॉब्लम. नेक्स्ट प्रॉब्लम है हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर थ्री. क्वेश्चन नंबर थ्री द पेरीमीटर ऑफ अ रेक्टेंगल इज 13. पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल कितना है 13 एंड इट्स विड्थ इज 2 and 2 upon 2 and 3 upon 4 सेंटीमीटर. फाइंड इट्स लेंथ. यू हैव टू फाइंड द लेंथ. क्वेश्चन नंबर थ्री द पेरीमीटर ऑफ अ रेक्टेंगल इज 13 सेंटीमीटर एंड इट्स विड्थ इज 2 and 3 upon 4 सेंटीमीटर एंड इट्स लेंथ. ओके आद्य श्रीवास्तव अगेन हरगुण अरोरा. The perimeter of a rectangle is 13 centimeter and its width is 2 and 3 upon 4 centimeter. Find its length. Okay. Hargun Arora. Yes, sir. Beta, what's your final answer? Hame length find karni hai is question mein. Yes, sir. Sir, please wait. कितना आंसर सर 15 upon 4. 15 upon 4 इज द फाइनल आंसर. ओके फर्स्ट एक्सप्लेन द क्वेश्चन एंड आफ्टर दैट द सॉल्यूशन पार्ट. और बाकी बच्चे इधर जिनका हो गया वो इधर ध्यान से देखें. सर द क्वेश्चन इज सेइंग दैट द पेरिमीटर ऑफ अ रेक्टेंगल इज 13 सेंटीमीटर एंड इट्स विड्थ इज आल्सो गिवन दैट इज 2 whole 5 upon 4. Now we have to find its length. Okay. So, sir, first of all, the Argon, Beta, your voice is not coming. Argon Arora. Argun, beta, your voice is not coming. Okay. Argun Arora's voice is not coming. That's why I'm passing this question to Shivans. Okay. Beta, Argun, aapki awaaz nahi aa rahi hai, nahi aapki video aa rahi hai. I think there is a network issue. तो ये क्वेश्चन मैं शिवांश को पास कर रहा हूँ. शिवांश, what's your answer? Sir, 15 upon 4. 15 upon 4 what? Centimeter. Very good. Okay. Now first explain the question and after that the solution sir, part. क्वेश्चन है कि एक रेक्टेंगल का पेरिमीटर 13 सेंटीमीटर है और उसकी विड्थ 2 whole 3 upon 4 centimeter okay. और 2 whole 3 upon 4 centimeter 11 upon 4 centimeter की इक्वल होती है. ओके अब रेक्टेंगल का पेरीमीटर यानी 2l plus b तो हम वैसे ही फॉर्मूला लिख लेंगे 2l plus b इक्वल टू 13 और 11 upon 4 को b की जगह लिखेंगे यानी 2 bracket में l plus 11 upon 4 इक्वल टू 13. Okay. तो फिर ब्रैकेट को सॉल्व करते हुए 2 into l 2l हो जाएगा और 2 into 11 upon 4 22 upon 4 हो जाएगा. तो 2l इक्वल टू 22 upon 4 को राइट हैंड साइड में ले जाएंगे तो 13 minus 22 upon 4 और 1 और 4 का LCM 4 होता है
तो इनको सॉल्व करके 52 माइनस 22 अपॉन 4 यानी 2L इक्वल टू 30 अपॉन 4 आएगा। फिर 2 अभी L से मल्टीप्लाई में है तो उधर जाके डिवाइड कर देंगे, तो L इक्वल टू 30 अपॉन 4 डिवाइडेड बाय 2, जिसका मतलब है 30 अपॉन 4 इंटू 1 अपॉन 2, देन आंसर विल कम 15 अपॉन 4 विच इज इक्वल टू 3 होल 3 अपॉन 4 सेंटीमीटर। ओके ओके, वेरी नाइस एक्सप्लेन बाय शिवांस, योर आंसर इज करेक्ट एंड एक्सप्लेनेशन इज आल्सो वेरी नाइस। ओके, क्वेश्चन में सिंपल सा है कि एक रेक्टेंगल है जिसका पेरीमीटर कितना दे रखा है 13 सेंटीमीटर और उसका विड्थ या ब्रेथ कितनी दे रखी है 2 होल 3 अपॉन 4 मींस 4 2 जा 8 प्लस 3 11 अपॉन 4 सेंटीमीटर। ओके, आफ्टर दैट हमें कंडीशन क्या है पेरीमीटर की, जिस क्वेश्चन में पेरीमीटर या एरिया दिया रहता है उस क्वेश्चन को कैसे करते हैं। देखो, हमें पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल इज इक्वल टू दे रखा है कितना, पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल होता है 2 ब्रैकेट में एल प्लस बी और या 2 ब्रैकेट में एल प्लस बी इज इक्वल टू 13। ये वैल्यू है, ये फॉर्मूला और इस फॉर्मूले की वैल्यू कितनी है 13, क्योंकि क्वेश्चन में उसका पेरीमीटर दे रखा है। सॉल्व वैल्यू रखेंगे तो हमने उसकी लेंथ कितनी मानी है x, शिवांश से कितनी मानी थी l, हमने x मान लिया, कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई सा भी वेरिएबल हम मान सकते हैं। तो 2 ब्रैकेट में x प्लस 11 अपॉन 4 इज इक्वल टू 13। पहले हमने ब्रैकेट सॉल्व करा है, पहले आप ब्रैकेट भी सॉल्व कर सकते हैं या सीधे ब्रैकेट में मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। तो हमने पहले ब्रैकेट सॉल्व कर लिया, ब्रैकेट सॉल्व कैसे करा, एलसीएम 4 आया तो 4x प्लस 11 अपॉन 4 हो जाएगा इज इक्वल टू 13। मींस अब 2 की मल्टीप्लाई और ये 4 डिनोमिनेटर में था तो इसको न्यूमरेटर में ले गया, 13 मल्टीप्लाई 4 अपॉन 2। ओके, तो 4x प्लस 11 इज इक्वल टू 26 हो जाएगा और 26 के साथ माइनस 11 हो जाएगा तो 4x इज इक्वल टू 15 हो जाएगा और 15 अपॉन 4 का मतलब मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखने का क्या मतलब है 3 एंड 3 अपॉन 4 सेंटीमीटर। इज इट क्लियर टू ऑल, होपफुली दिस इज क्लियर टू ऑल, जिनको क्लियर है प्लीज गिव मी अ थंबनेल। क्वेश्चन नंबर 3, ओके बेटा गुरलीन कौर आपकी आवाज आनी बंद हो गई थी, आपकी आवाज और वीडियो दोनों ही आनी बंद हो गई थी इसलिए मैंने ये क्वेश्चन पास करा था। ठीक है, किसी को कोई डाउट है यहां तक तो पूछ सकता है। क्वेश्चन नंबर 2 और 3 में एनी डाउट टू एनीबॉडी प्लीज रेज योर हैंड। ओके, जिनका हो जिनको कोई डाउट नहीं है प्लीज पुट योर हैंड्स डाउन। तन्मय शुक्ला इज देयर एनी प्रॉब्लम क्वेरी, बेटा आपका हैंड रेज है। क्वेश्चन का आंसर देने के लिए हैंड रेज के तो नीचे करना हुई है। ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई डाउट नहीं है, तो इसलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव कर रहे हैं और इस चैप्टर का वन ऑफ द मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये 2-डिजिट नंबर वाला, पहले भी बताया था मैंने। ठीक है, क्वेश्चन आपके सामने, द सम ऑफ द डिजिट ऑफ अ 2-डिजिट नंबर इज 11। ओके, द नंबर ऑब्टेंड बाय एडिंग 4 टू दिस नंबर इज 41 less than the reverse number, find the original number। The sum of the digits of a 2-digit number is 11, the number obtained by adding 4 to this number is 41 less than the reverse number, find the original number। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ओके,
ट्राई करो इसे सब, ट्राई करो इसे सब। यस आद्य बेटा आई कैन सी यू बट बेटा यू हैव टू वेट। ओके देखते हैं किन किन का हुआ है क्वेश्चन, किन का नहीं हुआ है। The sum of the digits of a two-digit number is 11. The number obtained by adding 4 in this number is 41 less than the reverse number. Find the original number. Okay, now raise your hand. What time de ho chuka hai is question ke liye? Only okay, one more minute. तन्मय शुक्ला आंसर तन्मय योर वॉइस इज नॉट कमिंग व्हाट्स योर आंसर ओके आद्या Sir, I have taken out the answer. Yes, beta, what's your answer? Sir, my answer is 38. Okay, 38. Okay, Shivans. Sir, एक और question दिखा दीजिए question. अभी देखा नहीं आपने question? Sir, देख लिया वो दोबारा मतलब देखना है. Okay. Here is the question on your screen. The sum of the digits of a two-digit number is 11. The number obtained by adding 4 to this number is 41, less than the reverse number. Find the original number. Okay. Without wasting any time, we will discuss this question. Okay. Now, Adya. Yes, beta. Sir, my answer is 38. Number. Your answer is correct. All students, listen carefully. The answer is 38. The answer is 38. बेटा जिसको ये पहले समझ में नहीं आया था, अब एक और चांस है कि आपको समझ में आ जाए. सही है? तो आद्या श्रीवास्तव इसे एक्सप्लेन करने जा रही है. प्लीज आद्या. सर क्वेश्चन दिया हुआ है कि sum of the two digit number is 11. तो उसमें हम एक डिजिट को मान लेते हैं x, क्योंकि हमें नंबर तो पता नहीं है, तो एक डिजिट हमने उसमें से मानी x.
और दूसरी डिजिट मानी हमने 11 माइनस एक्स. तो अब क्वेश्चन बोल रहा है कि इफ 4 इज एडेड टू दिस नंबर, तो पहले हम 10x, मैंने x को 10th प्लेस पे लिया और सेकेंड डिजिट मतलब 11 माइनस एक्स को यूनिट प्लेस पे लिया. तो 10x प्लस 11 माइनस एक्स इन ब्रैकेट्स प्लस 4. तो पहले मैंने इस 10x प्लस 11 माइनस एक्स प्लस 4 को सॉल्व किया. तो ऐसे हुआ कि 10x प्लस, अब जब हमने 11 माइनस एक्स वाले ब्रैकेट को खोला तो 10x प्लस 11 माइनस एक्स विदाउट एनी चेंज इन द साइंस, क्योंकि प्लस था ब्रैकेट के बाहर. तो 10x प्लस 11 माइनस एक्स इन ब्रैकेट और फिर ब्रैकेट के बाहर प्लस 4. तो फिर जब हमने इसको और सिंप्लीफाई किया तो 10x माइनस एक्स इज इक्वल टू 9x होता है. तो 9x प्लस 11 इन ब्रैकेट प्लस 4. और फिर हमने उस ब्रैकेट को खोल दिया, 9x प्लस 11 वाले ब्रैकेट को खोला तो आया 9x प्लस 11 प्लस 4. तो फिर फाइनल आंसर आया 9x प्लस 15. अब क्वेश्चन में आगे दिया हुआ है कि जो 10x प्लस 11 माइनस x प्लस 4 वाला नंबर था वो रिवर्स नंबर से 41 कम था. मतलब अगर हम 9x प्लस 15 में 41 ऐड कर देंगे तो वो रिवर्स नंबर के इक्वल हो जाएगा. ओके. तो हमने जब सिंपलीफाई किया इसे, लेफ्ट हैंड साइड पे आया 9x प्लस 15 प्लस 41 विदाउट एनी चेंज इन साइंस, क्योंकि बाहर प्लस साइन था, इज इक्वल टू राइट हैंड साइड पे आया, अंदर ब्रैकेट के हमने सॉल्व किया 10 इंटू 11 माइनस एक्स, क्योंकि हमने डिजिट रिवर्स कर दी थी इसलिए अब 11 माइनस एक्स टेंस प्लेस पे और वंस डिजिट पे वंस प्लेस पे एक्स आएगा. तो 10 इंटू 11 माइनस एक्स जब हमने किया तो आया 1110 माइनस एक्स, और फिर 1110 माइनस 10 1110 माइनस 10x सॉरी 1110 माइनस 10x क्योंकि 10 इंटू माइनस एक्स भी होगा. तो 1110 माइनस 10x प्लस एक्स, तो फाइनली बना 9x प्लस 15 प्लस 41 इज इक्वल्स टू 1110 माइनस 10x प्लस एक्स. फिर हमने इसको और सिंप्लीफाई किया तो 15 प्लस 41 56 होता है. तो लेफ्ट हैंड साइड पे बना 9x प्लस 56 इज इक्वल्स टू राइट हैंड साइड पे माइनस 10x प्लस एक्स इज माइनस 9x. तो 9x प्लस 56 इज इक्वल्स टू 1110 माइनस 9x. उसके बाद हम लोग वेरिएबल्स को एक साइड लेके गए और कॉन्स्टेंट्स को एक साइड लिया. तो 9x और फिर माइनस 9x लेफ्ट हैंड साइड पे जाके प्लस 9x और प्लस 56 राइट हैंड साइड पे जाके माइनस 56 हो जाएगा. तो 9x प्लस 9x इज इक्वल्स टू 1110 माइनस 56. तो 9x प्लस 9x 18x होता है और 1110 माइनस 56 54 होता है. तो फिर x को हमने अकेला छोड़ा और 18 को 54 को 18 से डिवाइड किया राइट हैंड साइड पे. तो x आया 3. और फिर जब हमने x की जगह 3 को रख के देखा तो 10 into 3 30 और 11 minus 3 is equals to 8. तो 30 plus 8 is equals to 38. ओके. इस फाइनल आंसर कितना आ गया? 38. टू डिजिट नंबर क्या हो गया आपका? 38. ओके बच्चे, एक बार क्वेश्चन मैं भी एक्सप्लेन कर देता हूँ. आद्या ने एकदम बढ़िया एक्सप्लेनेशन दिया है और एक बार मैं आपको एक्सप्लेनेशन देता हूँ. देखो, टू डिजिट नंबर क्वेश्चन है तो सिंपल सा आंसर भी 10, 11, 12 अप टू 99 कुछ भी हो सकता है. और क्वेश्चन में क्या कहा गया है, एक टू डिजिट नंबर है, ठीक है, और जो उसके डिजिट्स है उनको जोड़कर 11 आता है. सपोज करो एक नंबर है 38, उसके डिजिट क्या है 3 और 8, उनको एड करके कितना आता है 11. ऐसे यहाँ पे भी डिजिट्स को एड करके 11 आ रहा. ओके, द नंबर ऑब्टेंड बाय एडिंग 4 इन दिस नंबर इज 41. अगर इस नंबर पे मींस 38 जो नंबर आया हमारे पास, या यूं कह लें कि जो टू डिजिट नंबर है उस पर अगर हम 4 ऐड कर दें तो जो नया नंबर आएगा वो कितना आएगा, 41 लेस आएगा इसके जो जब डिजिट हम रिवर्स कर देंगे. रिवर्स फाइंड द ओरिजिनल नंबर, तो हमें ओरिजिनल नंबर फाइंड करना है. तो टू डिजिट नंबर बनाने का एक सिंपल सा तरीका मैंने पहले भी बताया था और आज भी बता रहा हूँ. टू डिजिट नंबर बनाने का जो सिंपल तरीका है वो हाईलाइट करा हुआ है, 10 मल्टीप्लाई 10 प्लेस डिजिट प्लस यूनिट प्लेस डिजिट.
जैसे 38 में 8 क्या है यूनिट प्लेस और 3 क्या है 10 प्लेस, 42 में 2 क्या है यूनिट प्लेस, यूनिट प्लेस मतलब वंस प्लेस जिसे कहते हैं, और 4 क्या है 10 प्लेस। ओके तो हमने 10 डिजिट प्लेस पे कौन सा यूनिट प्लेस पे कौन सा डिजिट मान लिया x, और हमें पता है यूनिट प्लेस का और 10 प्लेस का जो सम आता है वो कितना है 11 अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन। तो यूनिट प्लेस पे x है तो 10 प्लेस पे कितना होगा 11 माइनस एक्स। ओके इसके बाद टू डिजिट नंबर क्या होगा 10 मल्टीप्लाई 10 प्लेस डिजिट प्लस यूनिट प्लेस डिजिट, तो ओरिजिनल नंबर कितना हो जाएगा, टू डिजिट नंबर हो या ओरिजिनल नंबर को बात एक ही होती है, तो 10 मल्टीप्लाई 10 प्लेस, 10 प्लेस पे कितना 11 माइनस एक्स प्लस यूनिट प्लेस पे कितना एक्स, तो हमारा टू डिजिट नंबर कितना बन गया 10 ब्रैकेट में 11 माइनस एक्स प्लस एक्स। बट अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, अब ध्यान से सुनो क्वेश्चन में क्या कहा गया है, इस नंबर पे ये हमारा ओरिजिनल नंबर पे इस पे अगर 4 ऐड कर दिया जाए, क्या कर दिया जाए 4 ऐड कर दिया जाए, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, ये हो जाएगा जो नंबर हमारा रिवर्स करके आएगा, मीन्स x की जगह 10 माइनस सॉरी x की जगह 11 माइनस x और 11 माइनस x की जगह x लिखना है, इन दोनों को रिवर्स कर दिया इंटरचेंज कर दिया, और ऐसा करने पर जो ओरिजिनल नंबर है वो 41 कम हो जाएगा लेस हो जाएगा। ओके मींस हमारी जो एक्सप्रेशन बन रही है वो कितनी बन रही है 10 ब्रैकेट में 11 माइनस x प्लस x प्लस 4 इज इक्वल टू 10x प्लस ब्रैकेट में 11 माइनस x माइनस 41। इज इट क्लियर टू ऑल, और फिर इसी एक्सप्रेशन को हमें क्या करना है सॉल्व करना है, देखो ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई कर लेंगे 10 ब्रैकेट में 11 माइनस एक्स 110 माइनस 10x प्लस x प्लस 4 इज इक्वल टू 10x प्लस 11 माइनस x माइनस 41। इसको आप सिंपलीफाई कर लेंगे क्योंकि आपको ये बहुत बार प्रॉब्लम करवा चुके हैं, ठीक है। तो x की फाइनल वैल्यू कितनी आएगी 8, x की वैल्यू 8 आई है, अभी हमारा टू डिजिट नंबर नहीं आया है, तो टू डिजिट नंबर क्या था हमारे पास ये था 10 11 माइनस एक्स प्लस 8, तो 10 मल्टीप्लाई 11 माइनस 8 कितना होता है 10 मल्टीप्लाई 11 माइनस 8 3, ओके कितना होता है 3, तो यहां पे कितना आ जाएगा यहां पे आ जाएगा 3, और 3 मल्टीप्लाई 10 हो जाएगा, और 3 मल्टीप्लाई 10 कितना होता है 38। ओके इज इट क्लियर टू ऑल, अगर क्लियर है तो प्लीज गिव मी अ थंबनेल क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसको बिना समझे हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं। ओके मैनी स्टूडेंट अंडरस्टैंड दिस क्वेश्चन वेरी नाइस, ओके शिवांश बेटा यस सर बेटा अंडरस्टूड है यस सर बेटा इट्स अ स्पेशल डे फॉर यू यस सर शिवांश संधर इट्स अ स्पेशल डे फॉर यू बेटा टुडे यस सर हैप्पी बर्थडे हैप्पी बर्थडे बेटा गॉड ब्लेस यू। ओके स्टूडेंट टुडे शिवांश देयर इज शिवांश बर्थडे टुडे ओके शिवांश तो हम सब मिलकर शिवांश को हैप्पी बर्थडे विश करेंगे ठीक है, मैं आपको एक साथ सबको अनम्यूट करूंगा और विश करेंगे जैसे एज यूजुअल हम करते हैं ठीक है, और सब खिचड़ी नहीं पकाएंगे, जैसे मैं 1 2 3 कहूंगा उसके बाद बर्थडे विश करेंगे ओके। Happy birthday to you. Happy birthday, dear Shiva. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you.
say, oh bless you, dear Shivan. Happy birthday to you. Thank you. Excuse me, sir. सब क्लैप भेजो, सब क्लैप भेजो. सब लोग क्लैप भेजो. ओके. Yes, sir. Thank you, sir. Okay, beta. Now, moving on next question. There is one more question remain. Okay. 258. The last question है, please. आपका last question क्या है? देखो ध्यान से. 300420. The difference between the two whole number is 66. Okay, the difference between the two whole number is 66. The ratio of the two number is 2:5. What are the two numbers? The difference between two whole number is 66. The ratio of the two number is 2:5. What are the two numbers? Yes, sir. Good morning, beta. Sir, answer is, sir, two numbers are 44 and 110. Yes. Can you explain? Sir, yes. Sir, it is written that the two whole number, two whole number is 66, and the ratio of two whole number is 2:5. So we can take two whole number 5x and 2x. So we will take out the difference. It will come 66. So we will subtract 5x minus 2x is equals to 3x. 3x equals to 66. Then we will take 3 into right side and it will come divide. So 66 upon 3 is equals to 22. So we will multiply 22 into 5. It will come 110 and 2 into 22, 44. Okay, your answer is correct or very, very well explained by Prarthna Arora. Okay, that's all for today's session. ये हमारा आज का session था जिसमें हमने कुछ practice question देखे. ये आपको copy में करने हैं. इसको मैं आपको PDF बना के आपको भेज दूंगा group में. और अब से आपको सबको पता है कि आपको अपना homework EduNext पर ही भेजना है. तो जिन्होंने कल तक अपना mail भेज चुके थे, that's okay. जो आज से mail भेजेंगे means 30th अप्रैल का कोई मेल एक्सेप्ट नहीं करेंगे, करूंगा मैं आज से. ओके. एंड इट इज फॉर ऑल सब्जेक्ट, नॉट ओनली फॉर मैथमेटिक्स. तो आपको अपना होमवर्क अब EduNext से भेजना है.
Okay, that's for all today's session. Bye bye to all. Bye, sir. Bye. अब कितने Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Okay, good morning. Good morning.
प्रकाशी गुड मॉर्निंग. सो वी शुड स्टार्ट द क्लास राइट. Okay. All the students have their videos on? Everybody has their video on? I want to know one thing before starting the class. I had to give me a text, okay? I had given you homework. Were you all able to do it by yourself? Were you able to do your homework? There are people raising hands. Hold on. Pratna is saying yes. It's all in your notebook? Yes, Prakashi. Prakashi, you want to say something? Yes, ma'am. Yes, beta. Ma'am, my name is not Prakashi, it is Prakshi. Prakshi. Okay, sorry. Chalo, it's Prakshi. Okay. Now tell. That's it. Athiya? Yes, ma'am. Yes, buddy, you want to say something? No, ma'am. Ma'am, I just wanted to say that I will send the homework today to you. You have to send, let me, before that, I have to make things very clear that you're supposed to send me on EdenX now. No more homeworks on WhatsApp and email, right? I think Gopal sir has already shared the video and now you people know how to do the things, okay? Yes, ma'am. Number one. Secondly, I'll just mute you. And one important changes which I want you people to do is, I believe you people all know how to rename your screen, right? You can rename your screen. Say yes. Give a thumbs up. So what what changes you will do? So it's Bhavya Sharma. Bhavya Sharma, you know what your section is, right? You know all you all know your sections. So Heba will write Heba Gohar A or B, whatever section you are into. Is it clear? So you will write the section because it becomes a bit easier for me to figure out the students, whether the student is of, Adya has done it. You can do it right now if you want to do it, okay? Bhavya, did you understand what I mean to say? Heba has written A, okay. Just write your section in front of your names. Very good. Dikshant, A. Mannat, please write the section. Sudhang wants to say something. He doesn't know his section. Is it? Where is Sudhang? Wait. Sudhang. Yes, Sudhang? Ma'am, I don't have any query. Why did you raise your hand then, dear? I'm actually by chance I have click on raise hand, but I have people have done it. The ones who know it, please do it. Eighth, I know you're an eighth standard. The problem arises when I do not know the section. Ansh Rathore, sorry, ma'am, automatically I left because of the network problem. It's okay, you have joined right now. The only one thing which I declared right now, the two announcements. One, you'll be sending your homework through EduNext.
Number two, you can write your Shekhar, Nandini, Karthike, fine. Okay. Parav Pant, please write your section. Fine. Now you people can do it. We're going to waste time on this. Next important point which I wanted to know is whatever homework which I gave you on Tuesday, were you people able to do it? I want the no. If there is somebody who was not able to do it in the notebook properly, please tell me. I will share the notes on Friday. I will share everything on Friday if you want. Ma'am, I have already sent. Okay, good. Poem, the ant, fine. I'm asking about tsunami. The comprehension checks which we discussed on that day, were you people able to do it? Yes, Adya is saying Heba. Gurleen, you did the work? Yes, ma'am, Heba. Mannat, you were able to do the work? See, because I cannot see all the screen at once, so I want to know if there is some students or if there's any student who's not able to write the answers correctly or properly in the notebook, please do let me know. I will resend everything as notes on Friday. That is tomorrow. Nobody will say anything. Ek to problem hai. Abhi bata de nahi hai. Baad mein are ma'am, mujhe to aaya nahi. Maine to likha nahi. Nobody is saying anything. Okay, now last question in the form of a text from everybody. I want it in a form of a text. Do you want the notes of tsunami? You want all the question answers? Say yes or no. Yes. Okay, yes, fine. Fine, it's decided. I'm sending it tomorrow, okay? I will be sending everything, whatever is to be done in notebook, I will be discussing it leftover today, and I will be sending all the exercises along with the question answers tomorrow in the form of notes of classwork. Okay? Yes, I will be sharing everything. Let's move ahead. Now I'm sharing the screen. We will be discussing the leftover questions in the chapter. Okay? And everybody has to answer for sure. This is the chapter which you are doing, and soon we are starting the reading section as well in the class. From the next chapter onwards, you people would be reading as well. Please write the difficult words by yourself. It's mentioned here. See, there are so many. Refugee, withstood, surge, hysterical. Okay. So we did the comprehension check. The last question which we did was, what did the dogs in gala do? Okay, and you people were able to answer. Dikshant wants to say something or what? I don't think so. Now we'll be working with the text. Okay, we'll be working with the text. Hold on. Let me also find my questions in the book. Okay. Just give me a second. If you see working with the text, the first question is discuss the following questions in class, then write your own answers. Now we'll discuss it over here.
and I will share the answers, okay? Don't worry. The first question is, when he felt, I believe you have some books if you have it. So the question is, when he felt the earthquake, do you think Ignatius immediately worried about tsunami? Please be cautious because it's all audible. I mean, you were just, I don't know what is that no for. When he felt the earthquake, do you think Ignatius immediately worried about the tsunami? Give reason for your answer. Which sentence in the text tells you that the Ignatius family did not have any time to discuss and plan their course of action after the tsunami struck? So what would be the answer? Ignatius carefully took his television, then the family. Okay, good. More answers, please. More answers. I'm not getting any text. What happened? Class 8, you slept or what? So to nahi gayi sabke sab kahin. Ma'am, please do chat and all. Okay, wait. Now I have to. I don't know whether. Just wait, I will. Chat with host only, the rename. I believe now it's possible. Please write the text now. I have changed the settings, okay? So the first question, what would be the answer? Yes? No? See the question. The question is, when he felt the earthquake, do you think Ignatius immediately worried about the tsunami? No. The answer would be no. Tanmay Shukla, it's not going to be yes. It's going to be no. It's no, no, no. Rest of the people are giving right answer. Okay, recall what he did. When he heard, when they felt the earthquake, at first he saved his television. Then they all went out of the house. And then later they realized, when he saw the sea, later he realized the tsunami. It was not immediately, okay? So, no, the answer would be no. Ignatius did not think about the tsunami. He thought it was just an earthquake. So he took his television off the table and put it on the ground. His family did not have time to discuss the plan, discuss and plan the action. What are the sentences which is showing this in the course? Two of his children caught hold of his hand and their mother, father, mother, brother, and rushed into the opposite direction. Okay, so the answer would be no in this case. And if you move to the second question, that is, which words in the list below describe Sanjeev in your opinion? Selfless. No, beta, Adhya. Sanjeev died because of that. Right. Brave could be there. Brave. What others? Brave, fine. Other words, helpful, good, heroic. I got all the answers. I got all the answers. Kind nahi beta, you have to find the words from the box given. You have to describe Sanjeev's character from the words given in the box. So the three words which will be there would be brave, heroic, and selfless. Okay? One more thing, I would be sharing only those exercises which are to be done in the notebook. Okay? So whatever I share, that has to be in your notebook. Brave, heroic, selfless. Sanchita, right. Fine. We move on to the next question. Now it says, use words from the list. Please read. I don't know if Sanjeev was cheerful. Ambitious. Very good. Adhya gave the answer. Ambitious. Or brash.
Now, brash is a new word for you. Please jot down and find the answer for it. Brash. Okay? You are finding the meaning for it. Good. Gurleen, Sudhang, Avika, Ishika Chavla. That's good. Everybody is responding. But I still don't see all the names, you know, because there are so many students present in the class and everybody should. Okay, Harshpreet, good. Tejas, Ritesh. I want to see all the names. I want to see the names of all the students. Okay, Rahid. I think I have seen his name first time. Rahid, please keep attending the classes. You missed my class and you should not. Gaurav, okay. Fine. Now we'll move on to the next sentence. That is, I think that he was very brave. You just did that. Good. Brave, heroic, and selfless. Okay. Now the next sentence is, Sanjeev was not heartless. He was careless or humorous. He was careless or humorous. Okay. Now, if you see the next questions, how are Meghna and Almas stories similar? Do you remember the stories of Meghna and Almas? Please recall the stories of Meghna and Almas. The parents were swept away. How they were similar? How they were similar? See, Meghna and Almas. One common point in both the character was that they both were lucky. Meghna was carried away with her parents, but she alone survived. Remember? She was the only one who survived. She was on the log. Okay, they were safe, fine. And then Almas climbed on a long wood, and when she opened her eyes, she found herself in the hospital. So, in the stories of both, the one common point is that they both were lucky and they both were saved. Right, Meghna and Almas. They both were lucky and survived. Don't write survived. They both were lucky and they survived. The sentence is not correct. Anyway, you're writing in hurry. It's okay. So, here we end up this page and we'll move on to the next page. They were lucky. Fine. This was the only point which is to be there in the content. Now, if you read the next question, that what are the different ways in which Tilly's parents could have reacted to her behavior? What would you have done if you were in that place? Remember Tilly's parents, they were not listening. Remember Tilly's story? I want you people to read the story once again. Why? Because it is somewhere confusing. You don't remember. It's hard to remember the small stories, okay? So do give a redo reading for the chapter, okay? A detailed reading should be there once again before we move ahead. Because we will be starting the next chapter in the coming week. So by then you have sufficient time to revise the chapter once again. You will read it, okay? It's a compulsion. I would have felt proud. What are the different ways which Tilly's parents could have reacted? Basically, I know Tilly saw the tsunami at once. She could realize the danger of tsunami and she became hysterical, right? Her parents didn't ignore her. They were sure that something wrong must be going to happen. So they all left the beach and they all were saved. If I were in place of their parents, I might have not even believed her. See, it's very true that if you were in that position, you wouldn't have believed your daughter. But they believed, and because of their belief, they all were saved. Fine? Please read the chapter once again. Okay. If Tilly's
award was to be shared, what would you think she should share it with? Her parents or her geography teacher? Pratna is saying her parents. Dikshant is saying both. I think it should be the geography teacher. Parents did nothing in that, no? It was because of only geography teacher that she knew and she could realize the tsunami before it came. Okay? So it was, if award was there, then certainly the Tilly would share it with her geography teacher. Fine? Moving on to the next question. What are the two different ideas about why so few animals were killed in tsunami? Which idea do you think find more believable? There were two incidents for the animals. We have the sixth sense. Very good. Dikshant has given the point which I was looking for. Animal get to know about disaster, right? Before the time, okay? Before it occurs, they feel that. Right. The reason why few animals were killed, because perhaps they feel the tremor much before, right? They feel that tremor much before the humans do. Secondly, the animals have sixth sense and they can sense that disaster. Very good. I got the very perfect answer. I got all the points which I wanted it. Fine. Now this is one question number two, because every exercise cannot be discussed from here, and question number two is just fill ups. You can do it in your book. It's not to be done in the notebook, so I will not be sharing this part. It's an easy exercise. Can we try doing it? Fill in the blanks in the sentence below. The verb is given and that will give you a clue. Okay, let's try. Let's see if you can do it. The earth trembled, but not many people felt. The, kya aayega isme? If the verb, trembling, Heba gave the right answer. She was the first one. Adhya, Tejas. So the answer would be trembling, right? We are looking for that. Trembling, Jorawar, fine. Now the answer is correct. I think it's easy to do. If we see the next sentence, when the zoo was flooded, there was a lot of confusion. Good, good. Confusion. See, the answer is correct. It means the exercise is very easy, but it's interesting as well. Sataakshi, Tejas, Pratna, everybody is giving answer and it's correct. The answer is confusion. Okay. And if you go to the next sentence, we heard with dash that the lion, here it's relief and right. The answer would be relief. Adhya, Lavanya Chavla, Kartike, Arman, Argun, Ansh, relief. The answer would be relief. Very good. And the last is, no, second last is, the zookeeper was stuck in a tree and his rescue. The answer would be same. There's no change in the, it'll be rescue, okay? There was much excitement. I got Arnav, let's move on to the next sentence. Excitement is the correct answer and you all gave the correct answer. So you need a, you can clap for yourself. I cannot do it right now, but you people can clap for yourself. So you all did the exercise very well and we are not doing this in the notebook. Okay. Neither the question number three, we aren't doing it. Then I would be giving you some extra questions along with the long answers. Okay. I want to ask you. Actually, there are a few questions which can you people can also answer. There's one question I'm asking. Please answer. Can you tell me how did Sanjeev lose his life?
Can you write, please, in a sentence? How did Sanjeev lose his life? If you have read the story, you know the story, I taught you well, then you should answer. By saving others. Anxious giving by saving others. Can I get more exact answer, please? By saving others. I want an exact answer. How did Sanjeev lose his life? He lost his life because he was saving others. Can I get that specification for word other? Do you remember? Do you remember the wife? Whose wife was it? John's wife. So Sanjeev heard the cry of John's wife, who was a cook in the guest house, and he simply jumped and they both swept away. So he lost his life while saving John's wife. That's the right answer. He lost his life while saving John's life. So you see, class 8, you should be more precise. Means I'm not looking for long answers. I'm not looking for a page full of answers. I'm looking for a precise and exact answer that shows that you know the content or you do not know the content. Fine. Still, I'm repeating once again. If you have any confusions, please read the chapter again, because it is a bit confusing, because there are small stories. Different stories are there. So you might get confused with the characters. Fine. And we will be doing some long answers, and I will share them as well. So you can do that as well. Fine. So this is the end of the chapter, I believe. Right. This is the next poem. So this is the end of the chapter. Fine. Now, just give me a second because I need to take your attendance. Everybody's in. Still, few people have not mentioned the sections. If you can, please do it. It's easier for me to figure out whether you belong to which section, because I have to maintain the data. There are so many things which I'm supposed to do. The 10 minutes is over. Now you have time to speak. If you want to speak something, Harshpreet in 6th A or 8th B, A or 8th B. Just wait. Harshpreet. I'll let you know. Harshpreet, 8th B. Harshpreet is in 8th B. Ishmeet is in 8th B. Joban Sandhu, who has not written 8th B. Do you want me to tell you the names? I can do it later on, basically. Who else is a bit confused? Bilal is in B. He was asking yesterday. And then Rahid is also in B. Karthike in B. Lavanya Chavla in B. Rachit Jaiswal in B. Prarthna in B. Shubh Naran B. Sifat Kaur B. Sudhang B. Tanmay B. Tishika Chavla B. Adhya B. I haven't got it. I don't know what. What did you get? Now I'm giving you a chance to unmute yourself, and if you want to share something, you can, because I'm done with the chapter. And one by one. Don't unmute yourself like that. Just mute one by one. Ansh, you want to say something? I want to ask that whether which class in Arnav is. Arnav Joshi? I'm no Arnav Rawat. Arnav
Wait. But I get confused. There are so many actually. Just wait a second. Arnav Rawat is an A. Arnav Rawat is an A. Yes, he's an A. I think I excuse me, ma'am. I made him a call as well. The students whom I are an A. Otherwise, I'm going to mute all. Everybody is muted. Now you have to raise hands. Yes, Adhiraj? Ma'am, I want to change my section. But it is not my part. I have not talked to academic coordinator, that is Mr. Gopal Negi. He will let you know regarding that. And parents will be doing it. Fine? Oh, okay. Okay. Kamalpreet. Kamalpreet, you want to say something? Ma'am, I want to ask that we can change our sections. Beta, regarding the sections, your parents need to concern the academic coordinator. That is Mr. Gopal Negi. Gopal Singh. Okay, ma'am. You have to talk to him regarding it. I can't do anything. I've just, they have just given me the list. I'm following the instruction. Okay? Okay, ma'am. Anybody else? Zorawar. Yes? Ma'am, in which section I am? Who's it? Zorawar, I didn't tell. Wait. Oh, God. You are in section A. And your number was not reachable. The number which is in Edunex, it's not reachable. I don't know why. Please share your contact number, okay? Okay, ma'am. You're in A. Don't write B. Change. Anybody else? Adhya? You want to say something, beta? Ma'am, I just wanted to say that, you have sent the student list of class 8th also, and can you send that of 8B too? I don't have the things of B. Wait, I'll check. If it's possible, I'll do it. Give me a text again. Okay. Fine. Anything else? No, ma'am. Now, leaving apart the section, I want to know about the chapter. Can we come to the chapter? Ayush Chan, you want to know the... Give me a text separately later on. I'm not wasting time here. Now I'm unmuting you all and unmute yourself if you want to. Rahid, you're in A. No, you're in B, sorry. B section. Now I want to know about the chapter. Please, apart from the section. Okay, ma'am. Let's get back to what we have studied. So, is the chapter clear? Yes, ma'am. Chapter is clear? Yes, okay. Ma'am. Now, I will be sharing the notes by tomorrow. And okay, everything ma'am. To be written in the notebook will be on Edunex. I will share it in the classwork. And what else? In the next class, we are starting with the diary entry, okay? Because I... okay, ma'am. So I had to finish the chapter. The chapter is clear, Tejas? Clear? Adhiraj? Adhiraj is, I don't know what, sleeping or... Arsh, please put your video on. Dikshant, chapter is clear, right? Yes, ma'am. Good, Sanskar. Yes, ma'am. Okay. Dikshant? Yes, ma'am. Sivan? It's clear? Hath it out. Yes, ma'am. Okay. Fine. I think we will be closing this session. And if any queries, you can call, you can give me a text. And this is Tejas and Rahid. Put your videos on. Unless the class is on, you're not supposed to put your video off.
I want to see Rahir as well. Okay, ma'am. Yes. You are in section B, beta, okay? Ma'am, I am in. I am in. Who's this? Please tell your name. Dikshant. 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 Do I make you a call? No, ma'am. No. If I can call you. Ma'am, you are class. Ma'am, you are class teacher of which section? I am the class teacher of A. The other teacher, remember in the meeting, Pankshi ma'am, she would be taking 8th B, okay? So I'm going to take 8th A. So till the lockdown, I'm taking both the sections. And after that, with the ma'am, can we leave? Yes, you can leave before me. That is good etiquette. They are very good etiquette. You can leave before I leave. A wonderful thing. So if you want to leave, please leave. I will stay here. You still want to leave? Abita? You want to leave? Okay, bye. Leave. Don't worry. To put absent. Okay. Good morning to all. कर लेनी है और उसके बाद कल मुझे आप लोगों की एक्टिविटी लेनी है जो कि 10 मार्क्स की है. ठीक है, आप सब आपको क्या करना है, मैं आपको कविता गा के सुनानी है. एनी टू पैराग्राफ. ओके, दी आर देयर तीन पैराग्राफ है वहां पर, लेकिन आपको उनमें से कोई दो मुझे सुनाने. आज मैं पूरी कविता आपको सेंड कर दूंगी, अच्छे से पढ़ के याद कीजिएगा. ओके बेटा. ओके, अंश तो दिखाई दे रहा है, अक्षय भी है, रमित भी दिखाई दे गया है मुझे, एंड हरगुन. ओके, अक्षय कटारिया. ओके, अक्षय कटारिया. तेजस नहीं है, प्राक्षी भी नहीं नजर आ रही है. प्राक्षी आर यू देयर? अविका, सेवी, रमित. रमित नहीं दिखाई दे रहे थे. ओके, प्राक्षी आ गई. गुड मॉर्निंग प्राक्षी, तेज. गुड मॉर्निंग मैम. हाँ जी, गौरव गुरवांश भी नहीं है. ओके, भाव्य. भव्य तो कभी दिखाई नहीं देता मुझे. क्या नाम है इसका, भाव्य? भव्य क्या नाम है? गुड मॉर्निंग मैम. भव्य. भव्य, भव्य नाम है इसका. भव्य. ओके फाइन. गुड मॉर्निंग बेटे, जरा मैं देख लूं पहले कितने बच्चे आ चुके हैं. 14 ओनली, अभी नहीं, अभी हम वेट करेंगे. ओके, सो इधर देखते हैं. भव्य, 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 आर यू देयर? बेटे अपनी आप ये वीडियो वीडियो जो है वो आप दिखाई नहीं दे रहे हैं, आपने ऑफ कर रखी है. भव्य बेटा, मुझे देखना है आपको. गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून. ऑन कीजिए. गुड मॉर्निंग मैम. गुड मॉर्निंग, वेरी गुड मॉर्निंग. हु इज देयर? सुधांश. गुड मॉर्निंग मैम. वेरी गुड मॉर्निंग मैम. वेरी गुड मॉर्निंग. हरगुन अरोड़ा भी है. अब देखते हैं इधर कौन. अक्षय है, तेजस है, गुरलीन भी आ गई है, और रमित नहीं दिखाई दे रहा. रमित, रमित आर यू देयर बेटे? ओके, रमित आ गया. रमित, गुड मॉर्निंग बेटे. रमित,
Yes, ma'am. Good morning. Sudhang, bete, video on kijiye, Sudhang. Zoravar Singh aa chuka hai, Zoravar beta bhi aa chuka hai. Good morning, Zoravar. Good morning, bete. Aur idhar Sudhang. Sudhang, aap mujhe dikhai nahi de rahe ho. Good morning. Okay. हाँ गुड मॉर्निंग इधर कौन है ये गौरवांश गौरवांश भी नहीं दिखाई दे रहा है मुझे गौरवांश आप आ गए हो ये कौन बच्चा है अच्छा संस्कार संस्कार गुड मॉर्निंग बेटे गुड मॉर्निंग मैम कितना अच्छा लग रहा है इतनी शांत क्लास मैंने तो अभी आपको म्यूट ही नहीं किया फिर भी आप लोग बात नहीं कर रहे हो वेरी नाइस वेरी गुड क्या कर रही है पागल है अब बोला है कोई कौन बोला सुदांग सुदांग बोला क्या कर रही है पागल है ऐसा नहीं बोलते हैं ना चलिए अभी So, how many participants are here? Tejas, Tejas Dabbe. Abhe Khan Chuprele. Bete, aapki sab awaazein record ho rahi hai. Jo bhi aap bol rahe ho na. Dabbe, Khan, sab awaazein record ho rahi hai. Sab. Aap principal ma'am sunenge. ठीक है तब आएगा मुझे ठीक है क्योंकि मैं तो अभी आपको म्यूट नहीं कर रही हूँ तो एक एक आवाज जो आपकी वो रिकॉर्ड हो रही है बोलिए आप कोई बच्चा आपस में चैटिंग करने की कोशिश ना करे पहले बता रही हूँ ओके okay, मैंने आपको चैट के लिए भी लॉक कर दिया है अब आप चैट कर सकते हो चलिए नाउ आई एम गोइंग टू म्यूट ओके बेटे कल हमने कविता के कौन सी कविता थी दीवानों की हस्ती शाबाश मैं आपको चेक कर रही थी आपको याद है नहीं चलिए अच्छा कवि कौन है कवि भागवती चरण वर्मा भागवती चरण वर्मा सही से पढ़िए भगवती है या भागवती है जरा भगवती चरण वर्मा यस तो आप वन बाय भगवती जरा आपसे कुछ पूछ ओके भगवती चरण वर्मा ओके तो भगवती चरण वर्मा का स्वभाव कल हमने पढ़ा बेटे कैसा है उनका स्वभाव बहुत मस्त मौला टाइप के हैं जहां जाते हैं वहां खुशियां बांटते हैं दूसरों के सामने अपने सुख दुख को रखते हैं और दूसरों के सुख दुख को शेयर करते हैं यानी कि बांटते हैं उनकी कोई एक निश्चित मंजिल नहीं है वो जहां जाते हैं वहां से सुख दुख लेकर फिर दोबारा उस जगह से प्रस्थान कर देते हैं प्रस्थान करना यानी चल पड़ते हैं और फिर दूसरी जगह चले जाते हैं तो अब देखते हैं थर्ड पैराग्राफ बाद में लास्ट में मैं आपको सारा पैराग्राफ स्टार्टिंग से समझाऊंगी एक बार पहले मैं आपको थर्ड दिखाने जा रही हूँ बेटे आपका थर्ड पैराग्राफ क्या है
Yes. Your third paragraph is, हम भिकमंगों की दुनिया में स्वच्छंद लुटाकर प्यार चले, हम एक निशानी सी उर पर ले असफलता का भार चले, अब अपना और पराया क्या, आबाद रहे रुकने वाले, हम स्वयं बंधे थे और स्वयं हम अपने बंधन तोड़ चले। कितना कितनी सुंदर कविता है, देखिए इसका अर्थ समझिए। हम भिकमंगों की दुनिया में, कवि भिकमंगों भिकमंगे किसे कह रहे हैं, भिकारी, यानी कि वो अपने आप को ही भिकारी बता रहे हैं, ठीक है बेटे, इस संसार में जो भिकारी हैं, स्वच्छंद लुटाकर प्यार चले। स्वच्छंद कहते हैं बेटे आजाद, पूरी तरह से आजाद होकर हमने प्यार को बिना किसी रुकावट आजादी से चारों तरफ लुटा दिया। हम एक निशानी, निशानी कहते हैं एक चिन्ह, निशानी का मतलब होता है, कहते हैं ना कि ये उसका साइन है, ये इसकी निशानी है जो मुझे हमेशा याद रहेगी कि हाँ वो बंदा मुझे मिला था, कोई ना कोई निशानी उसकी याद दिलाती है। तो यहाँ हम एक निशानी सी उर पर, उर कहते हैं हृदय यानी अपने मन पर, अपने दिल पर ले असफलता का भार चले। हम अपने जो सफल नहीं हुए हैं मनुष्य, हमेशा वो अपने दिल में एक भार लेकर चलते हैं। देखिए मैं आपको इसकी व्याख्या ऐसे समझा, देखिए कवि इन पंक्तियों में कह रहे हैं कि जो यह दुनिया है, दुनिया के लोग भिकारियों की तरह कुछ न कुछ मांगते रहते हैं हर टाइम। देखो बेटे, एक भगवान कहते हैं और मनुष्य की ये, जिसे कहते हैं कि ये आदत होती है, इंसान की प्रकृति में शामिल होता है कि उसे एक चीज में कभी सब्र नहीं होता। कोई एक चीज मिलती है तो उसे और अच्छी चीज पाने की इच्छा होती है, वो चीज मिल जाती है तो वो और कुछ पाने की इच्छा रखता है। सपोज आज मेरा घर जो है वो टूटा फूटा है, मैं भगवान से प्रार्थना करती हूं, भगवान मुझे बहुत अच्छा सा घर दे दे, मेरा अपना घर हो, मैं अपने घर में रह सकूं, मुझे कोई परेशानी ना हो, मुझे ऐसा घर दे। चलिए ईश्वर ने कुछ ऐसा खेल रचा कि मुझे मेरा अपना घर मिल गया। थोड़े दिनों बाद मैं फिर भगवान के मंदिर चली गई, जाकर बोला भगवान मैं पैदल चलती हूँ, साइकिल लेकर चलती हूँ, सब लोग मेरे पर हंसते हैं, मजाक बनाते हैं, कुछ ऐसा चमत्कार कर कि मेरे घर एक्टिवा आ जाए, स्कूटी आ जाए। उन्होंने कहा चलो भगवान ने कुछ ऐसा किया कि चलो अगर मनुष्य मांग रहा है तो चलिए मैं दे देता हूँ, है ना। भगवान जो भोले होते हैं, भोलेनाथ जैसे शंकर भगवान, दिल के इतने भोले कि जिसने प्रार्थना की मन से उसी के हो जाते हैं। कोई भी भगवान हो बेटे, एक्स वाई जेड किसी भी भगवान का नाम लो, अगर आप सच्ची भक्ति करोगे तो वो आपकी प्रार्थना जरूर स्वीकार करते हैं, है ना। चलिए तो उन्होंने मेरे घर एक्टिवा भेज दी, लाइक मैं एक्टिवा खरीद लाई, कुछ ऐसे भगवान ने चक्र रचा कि मेरे पास पैसे आए और मैं एक्टिवा खरीद लाई। एक्टिवा पे चलते चलते थोड़े दिनों बाद फिर मैं दोबारा मंदिर चली गई और मंदिर जाकर मैंने बोला भगवान क्या है कि लोग ना, बारिश होती है, धूप होती है, लोग तो आराम से गाड़ी में जाते हैं, ना तो उन्हें धूप लगती है ना बारिश लगती है, मैं तो बड़ी परेशान हो चुकी हूँ। भगवान आप कहोगे तो मगर मेरी एक और प्रार्थना सुन लो, काश मेरे घर सुंदर सी एक गाड़ी भेज देना। चलो भाई, भगवान को भी दया आ गई कि बेचारी इतना कह रही है कि धूप में बारिश में वो जाती है, बहुत परेशान होती है, एक गाड़ी की इच्छा रखती है, चलिए मैं गाड़ी दे देता हूँ। तो बेटे इच्छाएं कभी खत्म नहीं होती इंसान की, ये मिला तो आगे पाने की कुछ इच्छा, वो मिला तो उससे और आगे की इच्छा। कहते हैं कि इंसान जब तक जीवित है उसकी इच्छाएं कभी समाप्त नहीं होती, ठीक है बेटे। भिकारी की देखिए यहाँ दोबारा से आते हैं, हम कभी इन पंक्तियों में कह रहे हैं कि ये जो दुनिया है ना, दुनिया के लोग भिकारियों की तरह कुछ ना कुछ मांगते रहते। भिकारी की आदत मांगना होता है। भिकारी क्यों कहते हैं, भिकारी क्यों कहते हैं, क्योंकि वो मांगता है सबसे इस दुनिया में। लोगों को उन्होंने भिकमंगे कहा, उन्होंने कहा जितने भी लोग हैं ना इस दुनिया में सारे भिकमंगे हैं। जैसे भिकारी हमेशा हाथ फैलाए कहते रहते हैं भगवान ये दे दे, ये दे दे, अल्लाह के नाम पे दे दे, भगवान के नाम पे दे दे, ठीक ऐसे ही सारे लोग हैं जो इस दुनिया में रहते हैं। हर एक इंसान को उसने भिकारी कहा। भिकमंगों की इस दुनिया में अपने मन मर्जी से अपना प्यार लुटा कर चले हैं, वे अपने हृदय में यही एक निशानी लेकर आगे चले हैं। उन्होंने जीवन में असफलता भी पाई है, हार भी मानी है, लेकिन उसका बोझ स्वयं ही उठाया। देखो बेटे हमेशा एक इंसान की, मैंने आपको पहले भी बताया था कि कोई भी इंसान है अगर कोई भी गेम खेल रहा है या किसी कंपटीशन में गया है या किसी भी कहीं भी जाता है,
जहां आपकी प्रतिस्पर्धा करने वाला दूसरा हो। प्रतिस्पर्धा कहते हैं बेटे आपके उसमें अगेंस्ट कोई खड़ा है, कोई आपके साथ मतलब कोई भी एक प्रतियोगिता है उसमें दूसरा खड़ा है, आप खड़े हैं, दोनों में रेस चल रही है प्रतिस्पर्धा, यानी मैं जीतूंगा कौन जीतेगा, एक रेस चल रही है, ठीक है। तो उस रेस में अगर हम हार जाते तो हम अपना दोषार अपनी हार का दोषारोपण दूसरे पर करते, कोई ना कोई बहाना लेकर कि ये गलत खेल रहा था, इसने मुझे जानबूझ के हराया है, मैं हारने वाला नहीं था, इसने जरूर बेईमानी की है, इसने मुझे जानबूझकर ऐसी जगह ले जाकर मारा है जहां मुझे हारना ही था। कभी भी इंसान अपनी हार का श्रेय जो है वो अपने ऊपर नहीं लेता, इंसान की आदत होती है। और जहां वो जीता, देखा मैंने तो खेला ही ऐसे था, मुझे तो जीतना ही था, जीतता क्यों नहीं, हमेशा जीत का श्रेय तो वो खुद पे ले जाता है लेकिन हार का श्रेय कभी वो खुद पर नहीं लेता। लेकिन यहाँ जो लेखक हैं, कवि हैं, कौन, भगवती चरण वर्मा, उनका एक स्वभाव है, उनकी एक आदत है, वो ये कि वो हमेशा अपनी हार का और अपनी जीत का श्रेय स्वयं पर लेते हैं। वो कहते हैं कि अगर मैं जीता हूं तो भी इसमें मेरी ही बहुत कम खूबियां हैं, मेरी काबिलियत है कि मैं जीता हूं, और अगर कहीं मैं हार गया हूं तो कहीं ना कहीं मुझसे चूक हो गई, कहीं ना कहीं मैं ऐसी चीजों को मिस कर चुका हूं, मिस कर बैठा हूं, ऐसी चीजें मैंने खो दी हैं कि आज मैं यहां हार गया। वो किसी और पर दोषारोपण नहीं करते, वो यही कह रहे हैं कि उसका बोझ मैं स्वयं उठाता हूं, किसका बोझ, जीत का भी और हार का, अर्थात उसके लिए जिम्मेदार किसी अन्य व्यक्ति को नहीं मानता। किसके लिए जिम्मेदार बेटे, हार को और जीत को। जो अपनी मंजिल पर रुके हैं वह आबाद रहे, बसे रहे, यही आशीर्वाद देते। वो कहते हैं ठीक है, अगर आपने एक मंजिल चुन ली है, आपने डिसाइड कर लिया है कि मुझे ये बनना है, बेटा हमेशा इंसान एक टारगेट लेकर चलता है, एक लक्ष्य लेकर चलता है कि मैं बड़े होऊंगा, मैं पढ़ लिख कर ये बनूंगा। कोई डॉक्टर बनना चाहता है, कोई इंजीनियर, तो कोई टीचर, तो कोई कुछ, तो कोई कुछ, तो कोई कुछ, है ना। लेकिन जरूरी नहीं कि जो हम लेकर चल रहे हैं माइंड में हम वही बन जाएं। तो भगवान से ये प्रार्थना है कि जो ये ग्रीन डॉट्स लगा रहे हैं ना, ये बच्चा, मैं जरा इसका नाम देख लेती हूँ पहले, ठीक है, ताकि मुझे इजी रहेगा बताना प्रिंसिपल मैम को कि ये कौन बच्चा है। खैर मैं आपका इलाज करती हूँ। चलिए अब लगाइए डॉट, आप प्रिंसिपल मैम तक सीधे बात पहुंच जाएगी बेटे, क्योंकि आप इतनी अच्छी इंटरेस्टिंग जो कविता है उसको सुनने में आपको इंटरेस्ट नहीं है, आप ड्राइंग कर रहे हो। छोटे बच्चों की तरह रोज नहीं डांटूंगी आपको मैं, अगर आपकी इच्छा है तो ड्राइंग कीजिए, पूरा भर दीजिए इसको, ठीक है, पूरा भर दीजिए, पूरी इजाजत दे रही हूँ मैं आपको, ठीक है, क्योंकि ये आपके मन पर डिपेंड है बेटे, जबरदस्ती मैं आपको नहीं पढ़ा सकती। अगर आपको नहीं पढ़ना है तो आप नहीं पढ़ेंगे, और अगर आपको पढ़ना है तो ये आपके अपने अंदर की इच्छा है। माँ बाप के कहने से, जोर डालने से अगर आप जूम वीडियो के आगे बैठ गए हैं आके और अपना टाइम पास करना चाहते हैं, तो बेटे ईश्वर है, ईश्वर सब देखता है, वो ये भी देख रहा है कि आपके माँ बाप कितनी आकांक्षाएं इच्छाएं लेकर आपको कहते हैं कि पढ़ लिख लो बेटे, कुछ बन जाओ, नहीं तो उन्हें क्या जरूरत है, मत पढ़ो, मत कमाओ पैसे, खाओ ठोकर, दर दर भटकते रहो, ठोकरे खाते रहो, भिकमंगे बन जाओ, यही बात है ना। क्योंकि भिकमंगे कब होता है आदमी, जब अपने पे डिपेंड नहीं होता, अपने पास कुछ होता नहीं तो दूसरों से मांगता है और मांगने वाला भिखारी होता है। यहां जो भगवती चरण वर्मा है, इंसानों को भिकमंगे ही कहा है। जब देखो भगवान के आगे हाथ फैला लेते हैं, मेरा टॉपिक आपसे रिलेट करता है, देखिए अगर आप नहीं पढ़ेंगे, दुनिया में कुछ नहीं बनेंगे, तो बेटे हम लोग क्या है, हम तो अभी आपको डांट देंगे, चले जाएंगे, लेकिन ये आपके अंदर की बात है कि आप लोग पढ़ना चाहते हो या नहीं पढ़ना चाहते हो, है ना। तो कितनी अच्छी बात है कि अगर आप पढ़ें, अपने माँ बाप के सपनों को साकार करें, है ना, तो मैं आपको फोर्स नहीं करती। अगर आपको कुछ भी करना है, आपकी इच्छा। अब मैं ये भी हटा दूंगी कि कौन बच्चा क्या कर रहा है,
और कौन ड्राइंग कर रहा है कौन नहीं कर रहा है मुझे बिल्कुल नहीं देखना, ना मैं उस बच्चे का नाम लूंगी अगर मुझे पता भी चल जाएगा। और बेफिक्र रहिए, मैं आपकी शिकायत भी नहीं करूंगी, है ना, क्योंकि मेरा उद्देश्य आपको ना डांट पहुंचाना, डांट कर बिठा कर पढ़ाना नहीं, मेरा उद्देश्य आपको समझाना है। पाठ आप समझ जाएं पूरा का पूरा, अपने आप लिख ले, मेरा उद्देश्य वो है। रटवाना नहीं बेटे, जबरदस्ती आपको पढ़ाना नहीं। मैं सच में कह रही हूँ कि आज मैं वो मन में लेकर आई हूँ कि जो बच्चे बिल्कुल दिल से चाहते हैं मेरी क्लास में आकर पढ़ना, वही आया करे। मुझे बहुत खुशी होगी बेटे कि आप लोग मुझे इतना पसंद करते हैं, कि श्वेता मैम की टीचिंग हमें बहुत अच्छी लगती है। और हाँ, मुझे भी अपनी 8th क्लास से बहुत बहुत लगाव, क्योंकि मेरा हर एक बच्चा बहुत ध्यान से मुझे सुनता है, टाइम पर मेरा होमवर्क करता है ना बेटे। चलिए, बहुत हो गया लेक्चर, अब यहाँ चलते हैं। जो अपनी मंजिल पर रुके हैं वह आबाद रहें बसे रहें, यही आशीर्वाद देते हैं। कौन देते हैं? कवि। कवि का नाम भगवती चरण वर्मा। कवि कहते हैं कि हम स्वयं ही अपने इन बंधनों में बंधे थे, अपनी स्वतंत्रता से, अपनी मर्जी से, और हम स्वयं ही ये बंधन तोड़कर आगे चल निकले। कवि इन पंक्तियों से, जो दुनिया के लोग भिखारी, ये दोबारा से मैंने इसको ऐड कर दिया, हाँ, आगे बढ़ निकले अर्थात बंधनों को तोड़ चले हैं, तो भी वे अपने मन मर्जी से उन बंधनों को तोड़कर आगे बढ़े हैं, स्वयं ही इस बात का अफसोस जताते हैं, अपने जीवन में इस बात की हार मानते हैं कि वे कभी भी सांसारिक व्यक्ति नहीं बन पाए, कभी भी एक सांसारिक व्यक्ति नहीं बन पाए, एक सांसारिक व्यक्ति का सुख नहीं भोग पाए। बेटे आदमी जितने में, जितना इस इंसान के पास है ना, अगर उतने में खुश रहे तो ईश्वर से मांगने की जरूरत नहीं पड़ती, खुद ब खुद मिल जाता है ना। तो इस वाली पंक्तियों को देखिए, कवि के अनुसार ये संसार भिखारी है, इसके पास प्रेम नामक धन नहीं है, किंतु कवि पूरी आजादी से सब जगह प्रेम लुटाते जाते हैं। कवि के अनुसार ये संसार भिखारी है, दोबारा देख लीजिए, इसके पास प्रेम नामक धन नहीं है, संसार के पास, दुनिया के पास, उन व्यक्तियों के पास जो भिकमंगे हैं, क्या नहीं है? प्रेम नामक धन। किंतु कवि पूरी आजादी से सब जगह प्रेम लुटाते चलते हैं, क्योंकि कवि सारे संसार को अपना मानते हैं, इसलिए वे बंधन मुक्त हैं। इतना प्रेम होते हुए भी एक सफल सांसारिक व्यक्ति ना बन पाने की दर्द या निशानी अपने हृदय में है, और यही भार उनकी असफलता है। कवि के अनुसार संसार में कोई अपना कोई पराया नहीं, वे कहते हैं वे स्वयं इन बंधनों में बंधे थे और स्वयं इन बंधनों को तोड़कर आगे चलते जा रहे, तथा इससे वे प्रसन्न हैं और सदा चलते रहना चाहते। बेटे इन शॉर्ट कवि कहना चाहते हैं कि मुझे किसी ने रोका नहीं, मैं आजाद हूं, मैं नहीं सोचता कि ये मेरा अपना है और ये मेरा पराया है। हर एक वो इंसान जो दुखी है वो मेरा है, हर एक इंसान जो सुखी है वो भी मेरा है। मैं ये नहीं मानता कि जो दुखी है उसके पास मैं ना जाऊं, बिल्कुल नहीं। मेरी दिल से इच्छा है कि जो भी इंसान दुखी है, जो इंसान सुखी है, उन सब का सुख दुख बांटने मैं खुद जाता हूं, मेरे ऊपर कोई प्रेशर नहीं। मैं अपने मन को स्वतंत्र रूप से खोलता हूं और हर एक इंसान का सुख दुख बांटता हुआ आगे चला जाता। चलिए बेटे, इससे रिलेटेड अगर कोई भी प्रॉब्लम है प्लीज रेज योर हैंड। ओके सताक्षी, हाँ जी सताक्षी बेटे, एक बार आप दोबारा बता सकती हैं? मीटिंग डिस्कनेक्ट हो गई थी। अच्छा बेटे, मैं दोबारा बता दूँ, दोबारा बता देती हूँ, ठीक है? हाँ जी, एक बार दोबारा, एक बच्ची की इच्छा है कि एक बार मैं दोबारा से ये पैराग्राफ क्लियर कर दूँ। ओके बेटे, आप जितनी बार कहेंगे मैं ये पैराग्राफ क्लियर करने को रेडी हूँ, बशर्ते कि आपको ये पैराग्राफ अच्छे से आ जाना चाहिए, कि मुझे हेल्प ना करनी पड़े, आप इसकी व्याख्या स्वयं करते, मैं ये चाहती,
देखो बेटे शुरू में देखिए, ये जो आपकी कविता है, इस कविता का नाम है दीवानों की हस्ती, और इसके कवि का नाम है भगवती चरण वर्मा। दो बात क्लियर हो गई बेटे, आगे देखिए। वो इस पैराग्राफ में कह रहे हैं हम भिकमंगों की दुनिया में, भिकमंगे किसे बोला है उन्होंने, हर एक इंसान को जो इस संसार में है। क्यों? क्योंकि उसे मांगने की आदत होती है, कोई चीज है जो नहीं है उसको मांगने पहुंच जाता है, भगवान के आगे हाथ फैलाने लगता है, कभी उसका ये मांगना खत्म नहीं होता। कहते ना बेटे कि इंसान की इच्छाएं कभी समाप्त नहीं होती, ठीक ऐसे ही भगवती चरण वर्मा ने इस संसार में रहने वाले हर एक मनुष्य को भिखारी बताया है। वो बोल रहे हैं कि स्वच्छंद लुटाकर प्यार चले, मैं तो एक ऐसा इंसान हूं जो किसी की सीमा में बंधा नहीं, मुझे कोई रोकने वाला नहीं, मैं स्वच्छंद हूं, मैं आजाद हूं, मैं अपने मन का प्यार हर जगह लुटाता फिरता हूं। मुझे ये नहीं कि यहां मत जाओ, इसके पास मत जाओ, उसके पास मत जाओ, नहीं, मेरे मन में जो प्यार है वो हर एक इंसान के लिए है, चाहे वो दुखी हो चाहे सुखी। हम एक निशानी सी उर पर, वो कह रहे हैं मैं सिर्फ एक ही निशानी अपने दिल पर, अपने हृदय पर, अपने मन पर लिए घूमता हूं। ले असफलता का भार चले बेटे, वो लोग जो अपनी हार पर दूसरों को दोषारोपण करते हैं वो अपने मन पर एक भार रख लेते हैं, एक वजन रख लेते हैं। मैं ऐसा नहीं, अगर मैं हार जाता हूं तो भी इसमें मेरा ही कहीं कसूर था, तो भी इसमें मेरी कहीं ना कहीं कोई कमी रह गई थी, और अगर मैं जीत जाता हूं तो ये मेरे प्रयास का फल, पक्का यहां मैं सफल हूं, क्योंकि मैंने अपनी पूरी मेहनत से, पूरी पूरी मेहनत से इस प्रतियोगिता में भाग लिया था और मैं सफल हो गया, तो दोनों का श्रेय मुझे जाता है, सफलता भी असफलता, मैं किसी के ऊपर दोषारोपण नहीं करता। देखो लिखा है और तो असफलता का भार चले, ले ले असफलता का भार चले, कौन लोग, जो लोग दूसरों पर दोष लगाते हैं अपनी हार का। अब अपना और पराया क्या, वो कहते हैं क्या अपना है दुनिया में और क्या पराया बेटे, एक दिन सबको चले जाना, कुछ भी नहीं रह जाता, सिवाय निशानियां रह जाती हैं। आप चाहते हो कि आप ऐसे इंसान बनो कि जन्म के बाद लोग आपको ऐसे कर करे, अच्छा चला गया, बहुत ही गंदा इंसान था, मैं तो बिल्कुल याद नहीं कर बेटे, आज के दिन आप याद कीजिए, कल इरफान खान की मृत्यु हुई और आज ऋषि कपूर जी की, आज हम उन्हें याद कर रहे हैं क्योंकि बहुत अच्छे इंसान थे, बहुत अच्छे कलाकार थे, तभी तो हम उन्हें याद कर रहे हैं ना, तो अच्छे इंसानों को सब याद करते। आबाद रहे रुकने वाले, वो कहते हैं कि जो रुक गए हैं ना अपना ये निश्चित लक्ष्य लेकर या निश्चित ये लेकर कि भैया हमें तो यही जाना है, इससे आगे हम नहीं जाएंगे, तो कोई बात नहीं, वो आबाद रहे, सुखी रहे, वो अपने मन में ये बोझ ना ले कि मैं आगे नहीं बढ़ूं। हम स्वयं बंधे थे और स्वयं हम अपने बंधन तोड़ चले। देखो बेटे कहीं जाना ना जाना ये इंसान तय करता है, उसका खुद का मन तय करता है, उसकी खुद की इच्छा पे डिपेंड है कि वो कहाँ जाना चाहता है कहाँ नहीं। हम किसी को जबरदस्ती अपने पास नहीं ला सकते बेटे, जब तक वो खुद का उसका मन ना हो। कहते हैं ना कि प्यार और अपनापन जबरदस्ती हासिल नहीं कर सकता। यहां भी आपका प्यार, मेरी पूरी कक्षा 8 उसके बच्चे, उनका प्यार मैं बेटे जबरदस्ती हासिल नहीं करूंगा। अगर आपको मेरा पढ़ाना अच्छा लगता है, मेरी बातें, मेरा समझाना, तो आप आइए क्लास में, मैं बहुत प्यार से आपको समझाऊंगी, 10 बार आपको समझाऊंगी जब तक आपको समझ में नहीं आ। लेकिन हाँ, वो बच्चा जो मुझे ध्यान से सुनने आया है वही मेरी कक्षा में बैठे, किसी को डांटने नहीं आया, ये का मन है, आपकी खुद की इच्छा है कि आप मेरी कक्षा में बैठे और बहुत ध्यान। इन शॉर्ट कवि यही कहना चाहते हैं कि इस भिकमंगे यानी भिकारियों की दुनिया में जो है मैं प्यार लुटाते हुए चला जा रहा हूँ, मेरे ऊपर कोई बोझ नहीं, मेरे दिल में कोई बोझ नहीं, एक प्यार की निशानी मैं अपने दिल में लिए चला जा रहा हूँ, अगर मैं हार जाता हूँ तो भी इसमें मैं अपने आप कबूल करता हूँ, और मैं अगर नहीं हारता तो भी मैं कबूल करता हूँ,
दोनों तरह से मैं अपने आप को ही जिम्मेदार ठहराता हूँ और वो लोग खुश रहें जो अपना पराया करते फिरते हैं ना, आबाद रहे, खुश रहे। मैं उन्हें कभी नहीं कहूंगा कि आप ऐसा क्यों सोच रही हो, क्योंकि सोचना अपने खुद की मन की बात होती है। इंसान में अंदर से जबरदस्ती कोई किसी को कुछ नहीं जगा सकता, प्यार भी नहीं, लगाव भी नहीं, है ना बेटे। हम स्वयं बंधे थे और स्वयं अपने बंधन तोड़ चले, हम खुद अपने बंधनों में बंधे हैं। जब तक हम अपना माइंड सेट नहीं करते कि नहीं सब अपने, कोई जात पात नहीं, कोई बंधन नहीं, बेटे सबसे पहले हम इंसान हैं। देखो कविता बहुत सुंदर सुना, भगवान ने इंसान को इंसान बनाया, हमने उसे हिंदू या मुसलमान बनाया, कुदरत ने तो बख्शी थी हमें एक ही धरती, हमने कहीं भारत कहीं ईरान बनाया, तू हिंदू बनेगा न मुसलमान बनेगा, इंसान की औलाद इंसान बनेगा। देखा आपने कितना सुंदर गीत है। अगर आप इसको ध्यान से सुनेंगे ना बेटे तो सब भूल जाएंगे जात पात। अच्छी लगी, अच्छा लगा मेरा गीत, अच्छा लगा, गर्दन हिलाइए, है ना। तो बेटे आपने ये कविता पूरी अच्छे से समझ ली, सबको समझ आई, थैंक यू। खुशी क्लैपिंग कर रही है मेरे लिए, गुरलीन क्लैपिंग कर रही है, थैंक यू सो मच बेटे। आद्या, अच्छा भव्या वर्मा भी क्लैपिंग कर रही है, थैंक यू सो मच बेटे, थैंक्स अ लॉट। ओ सिफत भी क्लैपिंग करी, सिफत आए आई लव यू सो मच बेटे, मुझे आप बहुत पसंद हो, पता नहीं क्यों एक दिल का रिश्ता है मेरे हर बच्चे से, लेकिन सिफत से मुझे कुछ जरों से ज्यादा लगाव हो गया है, आई डोंट नो व्हाई, किसी जन्म का होगा, है ना सिफत। हाँ है ना बेटे, देखो कितनी प्यारी भाविया, कितनी अच्छी बच्ची है, देखो खुशी, सभी बच्चे, मैंने कहा ना कक्षा आठ, पूरी कक्षा आठ से मुझे, हर्षप्रीत हेलो बेटे, थैंक यू क्लैपिंग के लिए, थैंक यू सो मच हर्षप्रीत, हर बच्चे से मुझे लगाव। लेकिन जो बच्चे ये वीडियो ऑफ करके बैठते हैं ना, मुझे वो बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। अगर कुछ खाना पीना परमिशन लेकर मुझसे खा सकते, लेकिन क्या करोगे, परमिशन लेकर खा सकते हो बेटे, वीडियो ऑफ करने की जरूरत नहीं है। मैं नहीं चाहती कि आप अपनी वीडियो ऑफ कर दें और मुझे दिखाई देना बंद हो जाए। पावनी, अरमान, लावण्या, तिशिका, आप लोग अगर भूख लगे, सुधांग तो हमेशा वीडियो ऑफ करके बैठता है, सुधांग, सुधांग आर यू देयर, सुधांग, पावनी, लावण्या, तेजस, सबसे अच्छा बच्चा तेजस, कभी अपनी वीडियो ऑफ नहीं करता है, अर्णव रावत, अर्णव, आश, तेजस कब, हाँ सुधांग जी, हाँ जी गीत सुना आपने मेरा, आपकी तो नींद ही पूरी नहीं होती है सुधांग, नींद आ रही है ओके गीत सुना। कल क्या है आप लोगों की एक्टिविटी है, तेजस आपको पता है बेटे एक्टिविटी क्या है आपकी। हाँ तो दो पैराग्राफ आपको याद कर लेने हैं, क्योंकि ये 10 नंबर की है, और जो बच्चा मुझे बिना देखे, जैसे मैं आपके सामने अभी देखो, मैं तेजस को हाईलाइट कर रही हूँ, तेजस मेरे सामने है बिल्कुल, ठीक है तेजस, कल आप बिना देखे मुझे कविता सुनाओगे बेटे, मैं आपको म्यूट ऑफ करूंगी और मैं आपकी वीडियो बनाऊंगी इसी में, ठीक है, ताकि मैं आपको इसमें नंबर दे सकूं। चलिए इधर इधर देखिए, आद्या आपको समझ आई एक्टिविटी बेटे, कविता समझ आई, ओके थैंक यू सो मच, ओके बेटा सी यार संस्कार, गर्दन हिला दीजिए, कविता समझ भी आ गई सारी, ओके फाइन। मन्नत ओके थैंक यू बेटा, दीक्षांत, हाँ दीक्षांत को भी आ गई, बस बस गर्दन दुख जाएगी ज्यादा नहीं, ठीक है। अंश, अंश, हाँ अंश को भी आ गई, अधिराज कविता समझ आई बेटे, सताक्षी को भी आ गई है, चलिए यार हिबा कविता समझ आई बच्चे, ओके फाइन। कमलप्रीत, कमल ओके, तन्मय
तन्मय आपको कविता समझ आई? ओके अक्षय, पता है मुझे सब बच्चों की फोटो लेना है, मैं सब बच्चों की फोटो लूंगी और देखूंगी कौन बच्चे का ध्यान जो था वो पढ़ाई में था और कौन मस्ती कर रहा था। यस, सबकी ले लिया मैंने फोटो, आप देखो। तो अब कोई डाउट है आपके मन में एक्टिविटी से रिलेटेड या कुछ? हाँ तो टाइप जरा कर दीजिए ताकि मैं देख लूं कोई बच्चे किसी को डाउट है क्या, टाइप कर दीजिए अगर कोई डाउट है तो। अच्छा मैंने टाइप का बटन ऑफ कर रखा है क्या आपका? हाँ चलिए मैं खोल देती हूँ। ओके मैं आपका चैटिंग का जो है ना आपको परमिशन दे रही हूँ। ओके चलिए आप करिए चैट। आद्या ओके, नो मैम ओके, गुरलीन नो मैम, नो मैम फाइन, नो नो। सो आर यू रेडी फॉर एक्टिविटी टुमारो? इट विल बी ओके मैम प्लीज, मैम प्लीज। कौन बोला था मैम प्लीज? नो मैम, नो मैम, नो मैम, यस मैम, यस मैम, नो मैम, यस यस यस। ओके ओके बेटा, सो नो डाउट हा, ओके फाइन। ओके अर्श, ओके बेटे तो कल क्या करते हैं? कैन आई गो टू टेक मेडिसिन? यस श्योर प्राक्षी, यस ready for activity adhiraj, okay fine adhiraj। of love, thank you so much bete, yes ma'am, okay। aapko pata hai mujhe bahut acha lagta hai aap mere se baat karte ho chatting pe, fantastic also, thank you thank you thank you bete, okay ma'am the class was very interesting, thank you so much bete, thank you, after this class you are enjoy your class, surprised, okay Pratna, fantabulous, ready for activities, all the best all of you, all the best bete, or tomorrow I will be waiting for your amazing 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 performance, okay bete, mujhe pura yakeen hai ki mera har bachcha bahut sundar kavita gayega aur main uska wait karungi, sab bachchon ke 10 out of 10 aane chahiye, okay okay tejas, sudhan ready bete, yes bye, can I leave, okay main ja rahi hu, aap nahi jayenge, aap nahi jayenge, next class ke liye ready rahenge, theek hai bete, I am leaving, yes I love you to all, to all ma'am, thank you beta, thank you so much।